ତ ଏସବୁ ରହିଛି ଆମର ଫେସିଲିଟି, ଏସବୁ ରହିଛି ଆମର କୋଚିଂ ସେଣ୍ଟରରେ। ଆମେ ବିଭିନ୍ନ ଟାଇପ୍ର କୋଚିଂ ପ୍ରୋଭାଇଡ଼ କରିଥାଉ, ହେଲା, ସେଟା କମ୍ପିଟିଟିଭ୍ ଏକ୍ଜାମ ଏବଂ ଅନେକ ଗୁଡ଼ିଏ ଫେସିଲିଟି। ତା ସହିତ ରହୁଛି କ'ଣ, ପିଲାଙ୍କର ଗ୍ରୁପ୍ ଡିସ୍କସନ୍, ହେଲା, ଡାଉଟ୍ କ୍ଲିୟରିଂ ସେସନ୍, ୱିକ୍ଲି ଟେଷ୍ଟ, ଏସବୁ ରହିଛି, ହେଲା, ଯାହାଫଳରେ ପିଲାମାନେ ତାଙ୍କର ପ୍ରିପାରେସନ୍କୁ ବୁଷ୍ଟ ଦେଇଥାନ୍ତି, ହେଲା। ତୁମେ ବି ଯଦି ତୁମର କୌଣସି ପ୍ରିପାରେସନ୍ କରିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛ ଏବଂ ଆମ ପାଖରୁ ଗାଇଡେନ୍ସ ନେବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛ ହେଲେ ତୁମେ ନ୍ୟୁରନ୍ କୋଚିଂ ସେଣ୍ଟରରେ ଜଏନ୍ କରିପାର, ହେଲା। ତା ସହିତ ଆମର ଯେଉଁ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଅଛି, ଲେଟ୍ସ କ୍ରାକ୍ ଓପିଏସ୍ସି ସିଏସ୍ସି, ସେଥିରେ ଆମେ ଖୁବ୍ ଶୀଘ୍ର ଲାଇଭ୍ କ୍ଲାସ୍ ଦେବା ପାଇଁ ଯାଉଛୁ। ଖୁବ୍ ଶୀଘ୍ର ନେକ୍ସଟ ମନ୍ଥରୁ ଆମେ ଆମର ଯେଉଁ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଅଛି, ଲେଟ୍ସ କ୍ରାକ୍ ଓପିଏସ୍ସି ସିଏସ୍ସି, ସେଥିରେ ଆମେ ଖୁବ୍ ଶୀଘ୍ର ଲାଇଭ୍ ସେସନ୍ ଦେବା ପାଇଁ ଯାଉଛୁ, ହେଲା। ତ ସେଥିପାଇଁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ କୁହାଯାଉଛି ଯେ ତୁମେ ଆମ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରି ଅତି ମାତ୍ରାରେ ସେୟାର କରନ୍ତୁ, ହେଲା। ଆମର ନେକ୍ସଟ ମନ୍ଥରୁ ଲାଇଭ୍ ସେସନ୍ ୟୁଟ୍ୟୁବରେ ହେବ, ଓକେ। ତ ଚାଲନ୍ତୁ ଆମେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା ଆଜିକାର ସେସନ୍। ତ କାଲିକାର ଆମର କ୍ଲାସ୍ରେ ଚାଲିଥିଲା ୟୁରୋପ, ଆମେ ପଢ଼ୁଥିଲୁ ରେ, କାଲି ଆମେ ୟୁରୋପ ପଢ଼ୁଥିଲୁ, ହେଲା। କାଲି ଅବଶ୍ୟ ଖୁବ୍ କମ୍ ପିଲା ଥିଲେ, ହେଲା, ଖୁବ୍ କମ୍ ପିଲା ଥିଲେ, ଆଜି ବି ବହୁତ କମ୍ ଅଛନ୍ତି, ହେଲା। ବାକି ପିଲା ବୋଧେ ତାଙ୍କର ଇଣ୍ଟରନେଟ୍ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ଥାଇପାରେ, ହେଲା। ତ ନୋ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍, ଯେତିକି ଜଣ ବି ଅଛ, ହେଲା, ଆମେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ କରିବା, ଓକେ। ତ ଆଜିକାର କ୍ଲାସ୍ ଆରମ୍ଭ କରିବା ପୂର୍ବରୁ ମୁଁ କିଛି କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ପଚାରିବି, ଯେଉଁଟାକି ପ୍ରିଭିୟସ୍ କ୍ଲାସ୍ ବା କାଲି ଆମେ ଯେଉଁଟା ପଢ଼ିଥିଲୁ, ହେଲା। ତ ସମସ୍ତେ ଫଟାଫଟ ଆନ୍ସାର୍ ଦେବ, ଆଉ ଯିଏ ପ୍ରଥମ ସଠିକ୍ ଆନ୍ସାର୍ ଦେବ ତା ନାଁ ମୁଁ ଏଠି ନେବି, ହେଲା, ତା ନାଁ ନେବି। ତ ସେଥିପାଇଁ ଟ୍ରାଏ କରିବ ସମସ୍ତେ ଜଲ୍ଦି ବା ଫାଷ୍ଟ ଠିକ୍ ଉତ୍ତର ଦେବା ପାଇଁ, ହେଲା। ମୁଁ କାଲି ଯାହା ପଢ଼ାଇଥିଲି କିଛି କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ପଚାରୁଛି, ଓକେ। ତ କୁହ, ହୁଇଚ୍ କଣ୍ଟ୍ରି ଇଜ୍ ନନ୍ ଏଜ୍, ହୁଇଚ୍ କଣ୍ଟ୍ରି ଇଜ୍ ନନ୍ ଏଜ୍ କଣ୍ଟ୍ରି ଅଫ୍ ମିଡ୍ ନାଇଟ୍ ସନ୍? ଫଟାଫଟ ଆନ୍ସାର୍ ଦିଅ, ହୁଇଚ୍ କଣ୍ଟ୍ରି ଇଜ୍ ନନ୍ ଏଜ୍ କଣ୍ଟ୍ରି ଅଫ୍ ମିଡ୍ ନାଇଟ୍ ସନ୍? କିଏ ପ୍ରଥମ ଆନ୍ସାର ଦଉଛନ୍ତି ଦେଖ, ଶ୍ରଦ୍ଧା ସବୁଠୁ ପ୍ରଥମ ଠିକ ଉତ୍ତର ଦେଇଛନ୍ତି ନରୱେ, ହେ ନା। ତାପରେ ତାପରେ ବାକି ଯେତେ ଜଣ ବି ଦଲ, ସମସ୍ତଙ୍କର ଠିକ ଉତ୍ତର ଆସୁଛି, ହେଲା। ଯେତେ ଜଣ ବି ଏଠି ପ୍ରେଜେଣ୍ଟ ଅଛ, ଯେତେ ଜଣ ବି ପ୍ରେଜେଣ୍ଟ ଅଛ, ସମସ୍ତେ ପାର୍ଟିସିପେଟ କର, ସମସ୍ତେ ଆନ୍ସାର ଦିଅ ଯାହା ମୁଁ ପଚାରୁଛି। ଯଦି ଆସୁନି, ହେ ନା, ନୋ ଆଇଡ଼ିଆ ବୋଲି ତୁମେ ଲେଖିଦିଅ, ଓକେ, ନୋ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍। କିନ୍ତୁ ସମସ୍ତେ ପାର୍ଟିସିପେଟ କର, ହେଲା, ସମସ୍ତେ ପାର୍ଟିସିପେଟ କର। ହଁ, ସମସ୍ତଙ୍କ ଠିକ ଉତ୍ତର ଆସୁଛି ରେ, ନରୱେ, ଓକେ, ନରୱେ। ନରୱେ କୁ କଣ୍ଟ୍ରି ଅଫ୍ ମିଡ୍ ନାଇଟ୍ ସନ୍ ବୋଲି କୁହାଯାଏ, ହେଲା। ତ କାହିଁକି ଏହାକୁ କଣ୍ଟ୍ରି ଅଫ୍ ମିଡ୍ ନାଇଟ୍ ସନ୍ କୁହାଯାଏ, କାରଣ ଏହା ଆମର ଆର୍କଟିକ୍ ସର୍କେଲରେ ରହିଛି, ହେ ନା। ତାର ଯେଉଁ ଲୋକେସନଟା ଅଛି ଆମର ପୁରା ନର୍ଥରେ ରହିଯାଇଛି, ହେ ନା, ଯାହାଫଳରେ ସେଠି ସନ୍ ଯେଉଁ ଅଛି ନା, ଇନକ୍ଲାଇନେସନ୍ ଭାବରେ ତାର ଯେଉଁ ଉପରେ କ'ଣ ସନ୍ଲାଇଟ୍ଟା, ହେ ନା, ତ ସେଟା ମିଡ୍ ନାଇଟ୍ରେ ବି ସେଠି ଦେଖାଯାଏ, ଓକେ। ତ ସେଥିପାଇଁ କଣ୍ଟ୍ରି ଅଫ୍ ମିଡ୍ ନାଇଟ୍ ସନ୍ ବୋଲି ତାକୁ କୁହାଯାଏ, ରାତି 12ଟାରେ ବି ସେଠି ସୂର୍ଯ୍ୟ ଦେଖାଯାଏ ନରୱେରେ, ଓକେ। ତ ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍, ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ କରେକ୍ଟ ଆନ୍ସର୍ ଦେବ ରେ ସମସ୍ତେ। ଆଚ୍ଛା, ଦେଖବା କିଏ ପ୍ରଥମ ଦଉଛି। ନେକ୍ସଟ ନେକ୍ସଟ ହଉଛି, ହେଲସିଙ୍କି କାହାର କ୍ୟାପିଟାଲ ଥିଲା? ହେଲସିଙ୍କି କୋଉ କଣ୍ଟ୍ରିର କ୍ୟାପିଟାଲ ଥିଲା? ହେଲସିଙ୍କି, ହେଲସିଙ୍କି କୋଉ କଣ୍ଟ୍ରିର କ୍ୟାପିଟାଲ? ନୀର ସିନ୍ଧୁ ପ୍ରଥମ ଉତ୍ତର ଦେଲେ, ଫିନଲାଣ୍ଡ, ଫିନଲାଣ୍ଡ। ହଁ, ତାପରେ ପରେ ସମସ୍ତଙ୍କ, ରାଜେଶ କୁମାର, ଖୈରି, ସମସ୍ତଙ୍କ ଠିକ ଉତ୍ତର ଆସୁଛି, ଫିନଲାଣ୍ଡ। ସମସ୍ତେ ଆନ୍ସାର ଦିଅ ରେ, କମସେ କମ ଟାଇପ କର, ପରେ ଆନ୍ସାର ଦେଲେ ବି ନୋ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ, ଟାଇପ କର କମସେ କମ, ହେଲା, ଖାଲି ବସ ନାହିଁ, ଫିନଲାଣ୍ଡ। ହଁ, ଓକେ ଓକେ ଓକେ, ଫିନଲାଣ୍ଡ, ସମସ୍ତଙ୍କ ଠିକ ଉତ୍ତର ଆସୁଛି ରେ, ଫିନଲାଣ୍ଡ। ସମସ୍ତେ ଦିଅ ଆନ୍ସାର, ସମସ୍ତେ ଦିଅ। ତାପରେ ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ହଉଛି, ଫିନଲାଣ୍ଡ ପରେ ବାଲ୍ଟିକ କଣ୍ଟ୍ରିଜରେ କେତେଟା ଦେଶ ଆସୁଥିଲେ? ବାଲ୍ଟିକ କଣ୍ଟ୍ରିଜ ଯୋଉ ଆମେ ପଢ଼ିଥିଲୁ, କେତୋଟି ଦେଶ ଆସୁଥିଲେ? ଶ୍ରଦ୍ଧା ଠିକ ଉତ୍ତର ଦେଇଛନ୍ତି, ସର୍ବପ୍ରଥମେ ସେ ଠିକ ଉତ୍ତର ଦେଇଛନ୍ତି,
है ना, तीनटा कंट्री तापरे जो माने भी देलो ठीक उत्तर थिला है ना, तीनटा कंट्रीज आमर बाल्टिक रे आसबो है ना। तीनटा कंट्री रो नाम लेखो, तीनटा कंट्री रो नाम लेखो, पूरा फुल टाइप करबो, शॉर्ट रे लिखबो नहीं। तीनटा कंट्री लेखो, टाइपिंग रे लेखो, कमेंट रे लेखो, तीनटा बाल्टिक कंट्रीज रो नाम, खाली बसो नहीं, लेखो। चलो आंसर आसुची आसुची। ओके श्रद्धा कर ठीक उत्तर आसुची इस्तोनिया लाटविया लिथुआनिया है ना, इस्तोनिया लाटविया लिथुआनिया। ओके अर्जुन वेलकम गुड मॉर्निंग हला बाल्टिक कंट्री रे हाँ इस्तोनिया लाटविया और लिथुआनिया तीनटा होती आम बाल्टिक कंट्रीज है ना, मन रखब रे। आ गोटे क्वेश्चन ओस्लो रे नोबेल प्राइज रो को फील्ड पाई दिया जाए, ओस्लो रे नोबेल प्राइज रो को फील्ड पाई दिया जाए। ओके चलो आंसर दियो फटाफट सर क्वेश्चन आउ थोड़े। ओस्लो रे जो अच्छी ओस्लो ओस्लो है ना नॉर्वे रो कैपिटल ओस्लो, सेटा नोबेल प्राइज रो को फील्ड पाई सेटी प्राइज दिया जाए। ओके समस्तंकर ठीक उत्तर आसुची नीरसिंधु सर्वप्रथमे ठीक उत्तर देइतिले पीस पाई। ओके नोबेल रो पीस पाई ओस्लो रे से फील्ड पाई दिया जाए हला पीस प्राइज। अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन तुमर पाई जाउची कहिबो हिटलर को देशर थिले रे, हिटलर आमे काली पढ़ी थिलु तांकर बायोग्राफी हिटलर को ते को देशर थिले हिटलर। ओके आउ काई रे आंसर। ओके आसुची समस्तंकर आसुची आंसर। ओके समस्तंकर प्राय ठीक उत्तर आसला रे, समस्तंकर ठीक उत्तर आसा है ना, मदिन ठीक उत्तर सर्वप्रथम देइतिले मदिन है ना, मदिन सर्वप्रथम ठीक उत्तर देइतिले जर्मनी रो अछि, आ बाकी जे जण भी देलो सेटा वरी हेबार किछि नै, आंसर तुमे प्रथम देइ थई पारो किंतु इंटरनेट पई सेटा आइदर परे आसुथिबो हैला, सो नो प्रॉब्लम जे मु प्रथम देइ न पारली है ना, आउ जणकर आंसर प्रथम आसी गेला सो टेंशन किसी नहीं रे, तुम्हें ठीक उत्तर दौच यहाँ मोर पर सब बड़ कथा है, तुम्हें ठीक उत्तर दौच यहाँ मो पर सब बड़ कथा, यार नाई तुम्हें फास्ट देलो सेकेंड रे देलो किंबा लास्ट रे देलो, ठीक उत्तर देवा बा तुम जो एक्यूरेसी रहा हूँ सब बड़ मैटर कै है, सो डोंट वरी। ओके किंतु समस्ते ठीक उत्तर दियो है, फास्ट रे आसू कि सेकेंड रे आसू नो प्रॉब्लम है, ठीक उत्तर देवा दरकार। सो नेक्स्ट क्वेश्चन रे, नेक्स्ट क्वेश्चन तुम्हें नेक्स्ट क्वेश्चन। अच्छा राइन रिवर कथा कही थी मु, राइन रिवर जोटा कि यूरोप सब बिजिएस्ट इनलैंड वाटर वे थिला सेटा को कंट्री रे थिला, राइन रिवर, राइन रिवर, राइन रिवर दियो आंसर दियो फटाफट ठीक उत्तर आसवा दरकार, राइन रिवर को कंट्री रे, राइन रिवर। दमन कहते दुई दिन है मुझे क्लास करनी सार, नो प्रॉब्लम नो प्रॉब्लम, इंटरनेट इश्यू हो थाई पारे हैला, तुम्हें कंटिन्यू करो हैला, है जीवो। राइन रिवर जर्मनी हैला, राइन रिवर जर्मनी। ओके
तो देखो तो बहुत किसी क्वेश्चन पचारि तुम्हें से भितर बहुत गुड़ा आंसर दल है ना, बहुत गुड़ा आंसर दल। तो आज आम स्टार्ट करवा आजिकार सेसन आउ लेट करवा ना है 7:30 हो गला। ओके तो चलो स्क्रीन को मुझे नहीं नौ। तो देखो यहाँ आम पढ़ु यूरोप, यूरोप आम पढ़ी तो किसी आम कंट्री आम करूँ है ना। मुँ तुमको प्रथम देखे दूची मैपटा कौ कौ जिनस आम अलरेडी कर सारी। एठू आम नॉर्वे कर सारी है, ये स्वीडन कर सारी, ये फिनलैंड सरी है ना, तापर इस्तोनिया लाटविया लिथुआनिया आम सारी, ये रशिया गोटे छोटिया जगह, ये रशिया गोटे छोटिया जगह आम पढ़ीलु है ना। तापर आम ये डेनमार्क सारी, जर्मनी सारी, पोलैंड सारी है ना, आउ बाकी जिनस रही एपटे आम बर्तमान एत की जिन आम सारे बर्तमान आम वेस्ट सैडटा सारीदा। तापर आम साउथ ईस्ट को आसवा है, आम नॉर्थ सारी बर्तमान वेस्ट आउ साउथ वेस्ट प्लेस को आम सारे। ओके ओके तो समस्ते जमती मो क्लास रे समस्ते कौन करो गोटे नोटबुक गोटे आटलास पेन आउ मार्कर बा हाइलाइटर जोटा कि तुम आटलास रे चिन्हवाप यूज कर, से जिनस पूरा रेडी कर बस हैला। जदि एत की जिनस रेडी देन कमेंट रे मते टिके टाइप कर दियो यस बोली रेडी। ओके ओके वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड। ओके चलो सो आउ लेट न करी आमे आरंभ कर देबा हमरो पाठ पढ़ा हैला। तो समस्ते समस्ते रे कंटिन्यू जुड़ी करी रुह मोर संगरे, कारण मुझ यूरोप को मैं 2-3 दिन भितर मुझ तुम पूरा टिप टॉप कर देवी है, टेंशन नेबार नहीं है। चलो तो आम यूरोप को जी चली आसलु यूरोप को। सर कहतु ये कौन कहे कौ शुण तो देखो आम एत सारी देला। बर्तमान भितर तुमको जदि कई क्वेश्चन प्रश्न पचारे जे स्कैंडिनेवियन कंट्रीज कौ गुड़ा बाल्टिक कंट्रीज कौ गुड़ा है ना तुम्हें कही पार, आउ किसी किसी छोटिया कंट्री ये नॉर्थ साइड रे अच्छी प्रथम ताकू साइड देवा, तापर आम वेस्ट को पड़े आसवा। ओके ओके तो एठी गोटे माउंटेन आम पढ़ीलु नॉर्वे ये पाखे नॉर्वे आम माउंटेन पढ़ी से माउंटेन रो नाम टिके मु कह मते नॉर्वे आम ये जो भी मार्किंग कली नॉर्वे रो गोटे माउंटेन पढ़ी थी माउंटेन रेंज तार नाम फटाफट शॉर्ट रे टाइप करो कि जहाँ टाइप करो मुझे देखे से माउंटेन रेंज रो नाम नॉर्वे रे गोटे पढ़ी थी आम। ओके वेरी गुड ओके हाँ ओके सो स्कैंडिनेवियन माउंटेन है कौन माउंटेन रे स्कैंडिनेवियन माउंटेन। ओके स्कैंडिनेवियन माउंटेन तो सेथी पाई ए कंट्री मान को एतकी रीजन रे जो कंट्री का रिले से मान को हम स्कैंडिनेवियन कंट्री बोली कहतलु। तो स्कैंडिनेवियन कंट्री रे को माने आसुतिले रे गोटे नॉर्वे हां गोटे स्वीडन आ गोटे अछि फिनलैंड आ गोटे री छोटिया पड़े अछि ये भी ए माउंटेन रेंज रो ही पार्ट है ना। केचरा आइ गेला स्क्रीन टा लिबे दउ छी रुन मु आउ टिके क्लियर देखै दउ छी हैला। तो देखो स्कैंडिनेवियन कंट्रीज रे को माने आसुथिले गोटे थिला नॉर्वे आ गोटे स्वीडन आ गोटे फिनलैंड आ गोटे एठी अछि डेनमार्क है ना, एमाने भी एई गोटे माउंटेन रेंज रो ही पार्ट है ना, डेनमार्क भी गोटे माउंटेन रेंज रो ही पार्ट हैला। एमान को कहा जाय कोन रे स्कैंडिनेवियन कंट्रीज, स्कैंडिनेवियन कंट्रीज हैला स्कैंडिनेवियन कंट्रीज। परीक्षा रे बहुत थोर प्रश्न आसी रे स्कैंडिनेवियन कंट्रीज को गुड़ा है ना बाछवा पई कोई थिवो व्हिच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉन एज ए स्कैंडिनेवियन कंट्रीज, स्कैंडिनेवियन कंट्रीज को गुड़ा स्कैंडिनेवियन कंट्रीज को गुड़ा को गुड़ा। गोटे तो होची आमर कौन नॉर्वे आ गोटे होला कौन आमर स्वीडन तार राइट रे थिला कौन फिनलैंड आ नॉर्वे तोरे गोटे छोटिया कंट्री थिला डेनमार्क। तो ये चारटा कंट्री तुम्हें मन रखो स्कैंडिनेवियन कंट्रीज है ना स्कैंडिनेवियन
कंट्रीज भूलब ना, ये चार्टा कंट्रीज हूँ स्कैंडिनेवियन कंट्रीज। तुम पाखे जो नोट खाता अच्छी कि राफ खाता अच्छी से थोड़ा थोड़ा गाराओ, खाली नहीं बस मन रही है सो। ओके चलो नेक्स्ट नेक्स्ट आम ये पढ़ी रे, नेक्स्ट आम ये पढ़ी तीन टा बाल्टिक कंट्रीज। ये देख जो क्रसर बुलाऊा बाल्टिक कंट्रीज पढ़ी आम बाल्टिक कंट्रीज। गोटे थी आमर इस्तोनिया है उपरटा सब इस्तोनिया। जो मैंने कालिकार क्लास रे नथिलो से माने निजर निजर आटलास रे देखो बाल्टिक कंट्रीज को गुड़ा एटा इस्तोनिया, तार तले मिलबो लिया आ सब तले मिलबो लिथुआनिया। गोटे इस्तोनिया एटा उची मझी लाटविया आउ तड़टा लिथुआनिया, ए तीनटा उची बाल्टिक कंट्रीज है ना। परीक्षा रे एठू भी क्वेश्चन आसी, प्रत्येक एग्जाम रे क्वेश्चन आसी, आउ बहुत फेवरेट क्वेश्चन है गुड़ा पिला को कंफ्यूज करवा पाए हैला। बाल्टिक कंट्रीज रे को माने आसीबे, तीनटा कंट्रीज आसीबे इस्तोनिया लाटविया लिथुआनिया हैला। इस्तोनिया लाटविया आउ लिथुआनिया हे गला कि रे एतकी क्लियर हैला हले यस लिखो हैला, एतकी क्लियर हैला यस लिखो। तापरे कौन करिवो रे निजर पाखरे जदि राफ खाता अच्छी नोट अच्छी से गाराओ, जेथर मु कहूँ से थर गाराओ, खाली नाई बस है। ओके ओके जेते भी एग्जाम गुड़ा अच्छी ना रे, जेते भी एग्जाम तुम्हें दब कॉम्पिटेटिव एग्जाम गुड़ा से कौन हम जान। मैपिंग रु जदि क्वेश्चन आसब ना वर्ल्ड मैप रु अधिका क्वेश्चन आसब, मैपिंग रे वर्ल्ड मैप रु सब अधिका क्वेश्चन आसब। बट जदि जियोग्राफी कथा कहवा ताले इंडियन जियोग्राफी रु अधिका क्वेश्चन आसब हैला। जदि तुम्हें मैपिंग प्रिपेरेशन करुच वर्ल्ड मैप को पूरा कंट्री रो लोकेशन सह तार फीचर सह मन रख। ओके तो से मुझे फोर्स तुमको कहूँ एटा को लाइट ले लियो ना, तुम्हें जेकोसी एग्जाम दबो जदि मैपिंग रु क्वेश्चन आसी वर्ल्ड मैप रु अधिका आसब हैला। आउ जदि जियोग्राफी रु क्वेश्चन आसुची देन इंडियन जियोग्राफी। ओके सो मैपिंग को लाइटली नबो ना। ओके चलो नेक्स्ट नेक्स्ट एटा है बाल्टिक कंट्री हो गला रे, बाल्टिक कंट्री हो गला। चलो आउ गोटे कंट्री मान कर लोकेशन मु तुमको देखो जी, ये तीन टा कंट्री रो गोटे छोटिया ग्रुप अछि है ना। देख मु को क्रसर बुलाउ छी देखो टा कंट्री रो गोटे ग्रुप पाइबो है ना, ताकु कोन कहा जाय, ताकु कोन कहा जाय बी ई एन ई एल यू एक्स बेनेलक्स, बेनेलक्स बेल्जियम नेदरलैंड लक्जमबर्ग। तीन टा पाइल ये देख जो क्रसर बुलाऊ है ना, रुह मोर पेन टा कोला कहीं एटा ने भी। ओके देख ये क्रसर बुलाऊ तीन टा कंट्री अच्छी कौन बेल्जियम नेदरलैंड लक्जमबर्ग पाइल समस्ते समस्ते पाइल कि यस लेख पाइल हेले आटलास रे मार्किंग कर। बेनेलक्स कंट्री बेल्जियम नेदरलैंड एंड लक्जमबर्ग वेरी गुड समस्ते पाइल, तो ताकु निजर निजर एटलास रे मार्किंग करो। एई तीनटा कंट्री को कौन कहा जाए रे, कौन कहा जाए एठी देखो लिखी दे छी बी ई एन ई एल यू एक्स बेनेलक्स कंट्रीज बा एताकु बेनेलक्स भी लिखाई थाए बहुत गुड़ा बही रे, नहले आउ बही रे लिखाई थाए ताकु बी बेनेलक्स और बेनेक्स है ना। किसी बही बेनेक्स लिखाई किसी बही बेनेलक्स अच्छी सो कन्फ्यूज हेबार ना, एगुड़ा गोटे कंट्री ग्रुप को ही कहु बी रे आमर आसब बेल्जियम एन ई रे नेदरलैंड एंड एक्स लक्स स्टैंड फॉर लक्जमबर्ग। ओके बेनेलक्स कंट्रीज। ओके क्लियर है रे, क्लियर है परीक्षा रे क्वेश्चन आसब, परीक्षा रे क्वेश्चन आसब जे बेनेलक्स कंट्री रो ग्रुप कोगा है ना, स्कैंडिनेवियन कंट्री रो ग्रुप कोगा, तापर क्वेश्चन आसब आमर बाल्टिक कंट्री रो ग्रुप कोगा है। तो कन्फ्यूज हबो ना, ध्यान रे क्वेश्चन को पढ़ी आंसर दबो। ओके ओके तो बेनेलक्स रे सर्वप्रथमे बेल्जियम थिला, तापर नेदरलैंड थिला, तापर कोन थिला रे लक्जमबर्ग थिला। किंतु एठी जते बेले मैपिंग रे तुम्हें देखिबो सबुठ उपरे कि आसबो नॉर्थ रु साउथ को अरेंज हे चंती,
ଏମାନେ ନର୍ଥ ଟୁ ସାଉଥ ଏରେଞ୍ଜ ହେଇଛନ୍ତି, ଏମାନେ ନର୍ଥ ଟୁ ସାଉଥ ଏରେଞ୍ଜ ହେଇଛନ୍ତି। ନର୍ଥ ଟୁ ସାଉଥ ଏରେଞ୍ଜ ହେଲେ ସବୁଠୁ ଉପରେ ଏକ ନମ୍ବରରେ କିଏ ଅଛି? ଏକ ନମ୍ବରରେ ଅଛି ନେଦରଲାଣ୍ଡ ଅଛି। ଦୁଇ ନମ୍ବରରେ କିଏ ଅଛି? ବେଲଜିୟମ ଅଛି। ଏବଂ ତିନି ନମ୍ବରରେ କିଏ ଅଛି? ଲକ୍ସେମବର୍ଗ ଅଛି। ହେଲା, ଲକ୍ସେମବର୍ଗ ଅଛି। ଯଦି ଏମାନଙ୍କୁ ନର୍ଥ ରୁ ସାଉଥ ଏରେଞ୍ଜ କରିବା ବେନେଲକ୍ସ କଣ୍ଟ୍ରିଜକୁ, ତାହେଲେ ସବୁଠୁ ଉପରେ କିଏ ଆସିବ? ନେଦରଲାଣ୍ଡ। ମଝିରେ କିଏ ଆସିବ? ବେଲଜିୟମ। ସବୁଠୁ ତଳେ କିଏ ଆସିବ ରେ? ତଳେ କିଏ ଆସିବ? ଲକ୍ସେମବର୍ଗ। ସୋ ସୋ ଏତିକି କ୍ଲିୟର ହେଲା କି ରେ? ଓକେ, ତ ପରୀକ୍ଷାରେ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ କେମିତି ଆସେ ରେ? ପରୀକ୍ଷାରେ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ କେମିତି ଆସେ? ଏଇ ତିନିଟା କଣ୍ଟ୍ରିଜକୁ ନର୍ଥ ରୁ ସାଉଥ ଏରେଞ୍ଜ କରିବା ପାଇଁ କହିଥିବ, ହେ ନା? ବେନେଲକ୍ସ କଣ୍ଟ୍ରିଜକୁ ନର୍ଥ ରୁ ସାଉଥ ଏରେଞ୍ଜ କରିବା ପାଇଁ କହିଥିବ। କେଉଁ କଣ୍ଟ୍ରି ସବୁଠୁ ନର୍ଥ ଆସିବ, କିଏ ମିଡିଲରେ ଆସିବ, କିଏ ତଳେ ଆସିବ, ହେଲା? ନର୍ଥ ରୁ ସାଉଥ ଏରେଞ୍ଜ ଦେଇଥାଏ ଏମାନଙ୍କ। ସୋ ଧ୍ୟାନରେ ଦେଖିବ, ସବୁଠୁ ଉପରେ ନର୍ଥରେ କିଏ ଅଛି? ନର୍ଥରେ ଅଛି ଆମର ନେଦରଲାଣ୍ଡ, ମଝିରେ ଆସିବ କିଏ? ବେଲଜିୟମ, ଆଉ ସବୁଠୁ ତଳେ ଲକ୍ସେମବର୍ଗ। କ୍ଲିୟର ହେଲା ରେ? ଏତିକି କ୍ଲିୟର ହେଲା ହେଲେ କୁହ ୟେସ୍। ଓକେ, ଭେରି ଗୁଡ଼। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆଉ ଗୋଟେ କାମ ତୁମକୁ କରିବାର ଅଛି, ହେ ନା? ଆଉ ଗୋଟେ କାମ ତୁମକୁ କରିବାର ଅଛି, କ'ଣ ଦେଖ ଏଇଠି ଟିକେ ଜୁମ୍ କରୁଛି। ଏଇ ତିନିଟା କଣ୍ଟ୍ରି ଯୋଉ ମୁଁ ତୁମକୁ ଦେଖେଇଲି, ବେନେକ୍ସ କଣ୍ଟ୍ରି, ତାଙ୍କର କ୍ୟାପିଟାଲ ବର୍ତ୍ତମାନ ଇମିଡିଏଟ ଫଟାଫଟ, ନେଦରଲାଣ୍ଡର ଆମଷ୍ଟରଡାମ, ନେଦରଲାଣ୍ଡର ଆମଷ୍ଟରଡାମ, ହେ ନା? ବେଲଜିୟମର ବ୍ରୁସେଲ୍ସ, ବେଲଜିୟମର ବ୍ରୁସେଲ୍ସ, ଏଣ୍ଡ ଲକ୍ସେମବର୍ଗର ସେଇ ଲକ୍ସେମବର୍ଗ ସିଟି, ହେଲା? ଲକ୍ସେମବର୍ଗର ଲକ୍ସେମବର୍ଗ ସିଟି, ତିନିଟାର କ୍ୟାପିଟାଲ ଫଟାଫଟ ତୁମର ପାଖରେ ଯାହା ଖାତା ରଖିଛ ସେଠି ଗାରାଓ ଗାରାଓ ସେଠି। ଆମଷ୍ଟରଡାମ, ନେଦରଲାଣ୍ଡ, ଆମଷ୍ଟରଡାମ, ବେଲଜିୟମ, ବ୍ରୁସେଲ୍ସ, ଲକ୍ସେମବର୍ଗ, ଲକ୍ସ, ଲକ୍ସେମବର୍ଗ, ଲକ୍ସ, ତାକୁ ଯେମିତି ଲେଖିଛ ଲେଖ, ଲକ୍ସେମବର୍ଗ ସିଟି, ହେ ନା? ଆମଷ୍ଟରଡାମ, ନେଦରଲାଣ୍ଡ, ଆମଷ୍ଟରଡାମ, ବେଲଜିୟମ, ବ୍ରୁସେଲ୍ସ, ଆଉ ଲକ୍ସେମବର୍ଗର ଲକ୍ସେମବର୍ଗ, ହେଲା? ସମସ୍ତେ ଲେଖି ସାରିଲ? ଲେଖି ଯଦି ସାରିଲ ଲେଖ ଡନ୍, ଡନ୍ ବୋଲି ଲେଖ। ଯଦି ଏତିକି ଲେଖି ସାରିଲ କମେଣ୍ଟରେ ଲେଖ ଡନ୍। ଓକେ, ଭେରି ଗୁଡ୍, ଭେରି ଗୁଡ୍, ଭେରି ଗୁଡ୍। ସମସ୍ତେ ଆକ୍ଟିଭ ରୁହ, ଆକ୍ଟିଭ ରୁହ, ଡନ୍, ହେ ନା? ମୁଁ ଯେତିକି ଏଠି ଆକ୍ଟିଭ ରହୁଛି, ତୁମେ ତାର ଡବଲ ଆକ୍ଟିଭ ରୁହ ସେଠି, ଡନ୍, ଭେରି ଗୁଡ୍। ତାପରେ ଦେଖ, ତାପରେ ଦେଖ, ହେଲା? ବର୍ତ୍ତମାନ ନେଦରଲାଣ୍ଡକୁ ଦେଖ, ନେଦରଲାଣ୍ଡ ଗୋଲ ବୁଲାଉଛି। ନେଦରଲାଣ୍ଡର କ୍ୟାପିଟାଲ ଆମେ ପଢ଼ିଲୁ ଆମଷ୍ଟରଡାମ, ହେ ନା? ନେଦରଲାଣ୍ଡର କ୍ୟାପିଟାଲ ଆମଷ୍ଟରଡାମ। ନେଦରଲାଣ୍ଡର ପୁରୁଣା ନାମ କ'ଣ ରେ? ନେଦରଲାଣ୍ଡର ଓଲ୍ଡ ନେମ୍ କ'ଣ? କମେଣ୍ଟରେ ଦିଅ ନା, କିଏ ଜାଣିଛ ନେଦରଲାଣ୍ଡର ଓଲ୍ଡ ନେମ୍? ଓଲ୍ଡ ନେମ୍ ଅଫ୍ ନେଦରଲାଣ୍ଡ ମୁଁ ଦେଖୁଛି। ଭେରି ଗୁଡ୍, ବହୁତ ଜଣ ଆନ୍ସର ଦେଇଛନ୍ତି ହଲାଣ୍ଡ ବୋଲି, ହେ ନା? ଠିକ୍, ହଲାଣ୍ଡ। ଓକେ, ଯେଉଁମାନେ ଜାଣିନ ଲେଖିନିଅ ହଲାଣ୍ଡ। ନେଦରଲାଣ୍ଡର, ନେଦରଲାଣ୍ଡର ଓଲ୍ଡ ନେମ୍ ହେଉଛି ହଲାଣ୍ଡ। ଓକେ, ନେଦରଲାଣ୍ଡର ଓଲ୍ଡ ନେମ୍ ହଲାଣ୍ଡ। ତ କୁହ ନା, ନେଦରଲାଣ୍ଡ ଇଣ୍ଡିଆରେ ଆସିଥିଲା କି? ନେଦରଲାଣ୍ଡ ଇଣ୍ଡିଆରେ ଆସିଥିଲା କି? ଯେମିତି ବ୍ରିଟିଶ ମାନେ ଆସିଥିଲେ ସେମିତି ନେଦରଲାଣ୍ଡ ଆସିଥିଲା କି? ୟେସ୍ ଅର୍ ନୋ? ଯେମିତି ବ୍ରିଟିଶ ମାନେ ଇଣ୍ଡିଆରେ ଆସିଥିଲେ ନେଦରଲାଣ୍ଡ ଆସିଥିଲା କି? ସମସ୍ତେ କହୁଛନ୍ତି ୟେସ୍। ଓକେ, ନେଦରଲାଣ୍ଡ ବି ଆସିଥିଲା। ତ ସେମାନଙ୍କୁ କ'ଣ କୁହାଯାଉଥିଲା ରେ? କ'ଣ କୁହାଯାଉଥିଲା ସେମାନଙ୍କୁ? ଡଚ୍ ବୋଲି କୁହାଯାଉଥିଲା। ଓକେ, ସେମାନଙ୍କୁ ଡଚ୍ ବୋଲି କୁହାଯାଉଥିଲା। ଓକେ, ଭେରି ଗୁଡ୍। ନେଦରଲାଣ୍ଡର ଅଧିମାନଙ୍କୁ, ଅଧିବାସୀମାନଙ୍କୁ ଡଚ୍ କୁହାଯାଇଥିଲା, ଆଉ ଡେନମାର୍କର କାଲି ଆମେ ପଢ଼ିଥିଲୁ ଡେନିସ୍ ବୋଲି କୁହାଯାଉଥିଲା। ଓକେ, ନେଦରଲାଣ୍ଡର ଲୋକେସନ ପ୍ଲସ୍ ନେଦରଲାଣ୍ଡର କ୍ୟାପିଟାଲ, ହେ ନା? ଏତିକି ଜିନିଷ ମନେ ରଖ। ଆଉ ଗୋଟେ ଜିନିଷ ମୁଁ ପଚାରୁଛି ରେ, ନେଦରଲାଣ୍ଡରୁ କହିବ, ନେଦରଲାଣ୍ଡର ଆଉ ଗୋଟେ ଚାଟି ତୁମେ ଜାଗା ଦେଖିବା ପାଉଥିବ କ'ଣ? ରୋଟରଡାମ ଲେଖା ହେଇଥିବ,
ଏନା ନେଦରଲାଣ୍ଡର ଟିକେ ତଳେ ଦେଖ, ମ୍ୟାପରେ ଦେଖ, ରୋଟରଡାମ ଲେଖା ହେଇଥିବ, ରୋଟରଡାମ, ରୋଟରଡାମ ଲେଖା ହେଇଥିବ, ରୋଟରଡାମ, ନେଦରଲାଣ୍ଡର ଟିକେ ତଳେ ରୋଟରଡାମ ଲେଖା ହେଇଛି, ରୋଟରଡାମ ପାଉଛ? ୟେସ୍, ରୋଟରଡାମ ହେଉଛି ଦେଖ ୟୁରୋପର ସବୁଠୁ ବିଜିଏଷ୍ଟ ପୋର୍ଟ, ୟୁରୋପର ସବୁଠୁ ବିଜିଏଷ୍ଟ ପୋର୍ଟ, ସି ପୋର୍ଟ ହେ ନା, ବନ୍ଦର ଓଡ଼ିଆରେ ତାକୁ କହନ୍ତି ବନ୍ଦର, ୟୁରୋପର ସବୁଠୁ ବିଜିଏଷ୍ଟ ସି ପୋର୍ଟ ହେଉଛି ରୋଟରଡାମ ହେଲା, ରୋଟରଡାମ ହେଲା। ତାପରେ ତୁମର ଆଟଲାସରେ ସେଇ ରୋଟରଡାମ ପାଖରେ ଗୋଟେ ଜିନିଷ ଲେଖା ହେଇନାଇଥିବ, ସେଟା ଲେଖିବ, ରୋଟରଡାମ ପାଖରେ ଆଉ ଗୋଟେ ଅଛି ପୋର୍ଟ, ତାର ନାମ ହେଉଛି ଷ୍ଟାରଡମ, ଷ୍ଟାରଡମ। ରୋଟରଡାମ ପାଖରେ ତୁମର ଆଟଲାସରେ ଟିକେ ଲେଖିଦେବ ପେନ୍ରେ, କ'ଣ ଲେଖିବ, କ'ଣ ଲେଖିବ ମୁଁ କହୁଛି, ଏଠି ଏଇଠି ତୁମେ ଯେଉଁ ନେଦରଲାଣ୍ଡ ଦେଖିଲ, କାହିଁ ଗଲା ରେତଟା, ଏଇଟା ଏଇଠି ଲେଖା ହେଇଛି ଆମର ଏଇ ତଳେ ତୁମେ ପାଇଲ କ'ଣ, ରୋଟରଡାମ, ରୋଟରଡାମର ଠିକ ଟିକେ ସାଇଟଲି ତଳେ ତୁମେ ପାଇବ ଷ୍ଟାରଡାମ, STARDAM, ଷ୍ଟାରଡାମ, ଷ୍ଟାରଡାମ ପାଇ ମାନେ ସେଟା ତୁମ ଆଟଲାସରେ ମେନସନ ହେଇନଥିବ, ତୁମେ ଲେଖିବ ସେଠି ଷ୍ଟାରଡାମ ହେ ନା, ଷ୍ଟାରଡାମ, ଷ୍ଟାରଡାମ ବି ଗୋଟେ ପୋର୍ଟ, ଷ୍ଟାରଡାମ ବି ଗୋଟେ ସି ପୋର୍ଟ ହେ ନା, ଯେମିତି ରୋଟରଡାମ ଗୋଟେ ସି ପୋର୍ଟ ଏଠି ଆମେ ପଢ଼ିଲୁ, ସେଇଭଳିଆ ଷ୍ଟାରଡାମ ବି ଗୋଟେ ସି ପୋର୍ଟ, ଯେଉଁଟାକି ୟୁରୋପର ସବୁଠୁ ବିଜିଏଷ୍ଟ ପୋର୍ଟରେ କାଉଣ୍ଟ ହୁଏ, ୟୁରୋପର ସବୁଠୁ ବିଜିଏଷ୍ଟ ସି ପୋର୍ଟରେ କାଉଣ୍ଟ ହୁଏ ହେଲା, ୟୁରୋପର ସବୁଠୁ ବିଜିଏଷ୍ଟ ସି ପୋର୍ଟରେ କାଉଣ୍ଟ ହୁଏ। ତ ଅପସନରେ ବେଳେ ବେଳେ ରୋଟରଡମ ଥାଏ, ବେଳେ ବେଳେ ଷ୍ଟାରଡମ ଥାଏ, ତ କନଫ୍ୟୁଜ ହେବାର ନାହିଁ, ଦୁଇଟା ହିଁ ପାଖରେ ପାଖରେ ଅଛନ୍ତି, ଆଉ ଦୁଇଟା ହିଁ ବିଜି, ବହୁତ ବିଜି ବାଲା ହେ ନା, ହେଲା ଟେନସନ ନେବାର ନାହିଁ, ରୋଟରଡାମ ଷ୍ଟାରଡାମ ଦୁଇଟା ନେଦରଲାଣ୍ଡର ହିଁ ସି ପୋର୍ଟ, ୟୁରୋପର ବିଜିଏଷ୍ଟ ସି ପୋର୍ଟ ରୋଟରଡାମ ହେ ନା। ତାପରେ ତାର ପାଖରେ ଅଛି ଆଉ ଗୋଟେ ଷ୍ଟାରଡାମ ହେ ନା, ସେଟା ବି ବହୁତ ବିଜିଏଷ୍ଟ ହେ ନା, ଯେତେବେଳେ ରୋଟରଡାମରେ ସିପ୍ ଗୁଡ଼ା ଲ୍ୟାଣ୍ଡ କରି ମାନେ ଲ୍ୟାଣ୍ଡ କହୁଛି ମାନେ ଲାଗିପାରନ୍ତି ନାହିଁ ବନ୍ଦରରେ, ତ ସେମାନେ ଷ୍ଟାରଡାମକୁ ବେଳେ ବେଳେ ଚାଲିଯାଆନ୍ତି, ତ ଦୁଇଟା ପାଖରେ ପାଖରେ ଅଛନ୍ତି, ବହୁତ ବିଜିଏଷ୍ଟ ହେଲା। ସୋ ନେକ୍ସଟ ନେକ୍ସଟ ଦେଖରେ ନେକ୍ସଟ ରହୁଛି ଆମର ଏଠି ନେଦରଲାଣ୍ଡ ପରେ ଅଛି ତଳେ ବେଲଜିୟମ, ବେଲଜିୟମ, ବେଲଜିୟମକୁ ଆସ, ବେଲଜିୟମର କ୍ୟାପିଟାଲ ବ୍ରସେଲ୍ସ ଆମେ ପଢ଼ିଲୁ, ବେଲଜିୟମର କ୍ୟାପିଟାଲ ବ୍ରସେଲ୍ସ, ବେଲଜିୟମର କ୍ୟାପିଟାଲ ବ୍ରସେଲ୍ସ ହେଲା, ବେଲଜିୟମର କ୍ୟାପିଟାଲ ବ୍ରସେଲ୍ସ ହେଲା, ଯେଥର ମୁଁ କହୁଛି ସେଥର ତୁମେ କରାଅ ଯୋଉଠି ହେଲେ, ବେଲଜିୟମର କ୍ୟାପିଟାଲ ବ୍ରସେଲ୍ସ, ଓକେ। ହେଲା ଏତିକି ଲେଖିଲରେ, ଓକେ, ବ୍ରସେଲ୍ସ କାହିଁକି ଫେମସ ରେ, ବେଲଜିୟମ କାହିଁକି ଫେମସ, ଡାଇମଣ୍ଡ କଟିଙ୍ଗ ପାଇଁ ହେ ନା, ଡାଇମଣ୍ଡକୁ କଟିଙ୍ଗ ପାଇଁ, ଡାଇମଣ୍ଡ କଟିଙ୍ଗ ପାଇଁ ବ୍ରସେଲ୍ସ ଅର୍ ବେଲଜିୟମ ବହୁତ ଫେମସ, ଡାଇମଣ୍ଡ କଟିଙ୍ଗ ପାଇଁ ହେଲା, ଡାଇମଣ୍ଡ କଟିଙ୍ଗ ପାଇଁ ବେଲଜିୟମର ବ୍ରସେଲ୍ସ ବହୁତ ଫେମସ ହେ ନା। ତାପରେ ତାପରେ ନୋଟରେ ଗାରଉଥିବରେ ଟିକେ ଟିକେ ଯେତିକି କହୁଛି ଏ ଜିନିଷ ମିଳିବ ନାହିଁ। ତାପରେ ଯେମିତି ଇଣ୍ଡିଆରେ ଗୋଟେ ଯୁଦ୍ଧର ଗୋଟେ କ'ଣ ଥିଲା ରେ, ସ୍ଥାନ ଥିଲା ବହୁତ ଫେମସ, ପାନିପଥ ହେ ନା, ନାମ ଶୁଣିଛ ନା ନା, ଇଣ୍ଡିଆରେ ପାନିପଥ ସ୍ଥାନଟାର ନାମ ଶୁଣିଛ ହେଲେ ୟେସ୍ କର, ଓକେ। ଇଣ୍ଡିଆରେ ପାନିପଥ ଯୋଉ ଭଳିଆ ଗୋଟେ ସ୍ଥାନ ଅଛି ମାନେ ବହୁତ ଫେମସ ଯୁଦ୍ଧ ପାଇଁ, ମାନେ ସେଠି ପାନିପଥ ୱାନ୍ ହେଲା, ପାନିପଥ ଟୁ ହେଲା, ପାନିପଥ ଥ୍ରୀ ହେଲା, ମାନେ ଯେତେ ବଡ଼ ବଡ଼ ଯୁଦ୍ଧ ଗୁଡ଼ା ଅଛି ସେଟା ପାନିପଥରେ ହେଲା, ଆଉ ପାନିପଥରେ ଯିଏ ବିଜୟ ହାସଲ କରୁଥିଲା ସେ ଇଣ୍ଡିଆର ପୁରା କବ୍ଜା କରିଦେଉଥିଲା ହେ ନା, ଯେମିତି ପ୍ରଥମ ପାନିପଥରେ ବାବର ଜିତି ଯାଇକରି ପୁରା ଇଣ୍ଡିଆରେ ମୋଗଲ ସାମ୍ରାଜ୍ୟ ସ୍ଥାପନ କରିଦେଇଥିଲେ, ତାପରେ ଦ୍ୱିତୀୟ ପାନିପଥରେ ଆକବର ଜିତିକରି ପୁରା ଭାରତରେ ତାଙ୍କର ସାମ୍ରାଜ୍ୟ ବିସ୍ତାର କରିଦେଇଥିଲେ, ଏବଂ ପରେ ପରେ ଅହମ୍ମଦ ଶାହ ଅବ୍ଦାଲି ପାନିପଥ ଥ୍ରୀରେ ଜିତିକରି ଇଣ୍ଡିଆରେ ତାଙ୍କର ଶାସନ ପୁରା ଚଲେଇ ଦେଇଥିଲେ।
तो सही टाइम रे जेंती इंडिया रे पानीपत जेंती गुटे युद्ध स्थल रही छि आ पानीपत रे जे विजय हासिल करूतला इंडिया रो पूरा दबदबा तार रहीतिला सही भलिया बेल्जियम रे गोटिए युद्ध स्थल अछि जहार नाम होची वाटरलू। वाटरलू लेखी दबो सेठी वाटरलू परीक्षा रे आसे। बेल्जियम रे गोटे फेमस बैटल ग्राउंड अछि एना बैटल ग्राउंड वाटरलू फेमस बैटल ग्राउंड आउ सेठी कुहा जाए जिए एई वाटरलू रे जिए युद्ध जीती जाउतला ना से पूरा यूरोप रे कब्जा करूतला जिए एई वाटरलू रे जीती करी पूरा जीती जाउतला से पूरा यूरोप है ना पूरा यूरोप रे। सो वाटरलू रो जो बैटल ग्राउंड अछि सेटा बहुत ही फेमस बैटल ग्राउंड है ना फेमस बैटल ग्राउंड आउ सेठी पाई सेठी पाई बेल्जियम को की कहा जाय जानी छरे लिखि दबो ठीक है नोट रे बेल्जियम को कहा जाय कॉकपिट ऑफ यूरोप। कॉकपिट ऑफ यूरोप बेल्जियम को कौन कहा जाए रे कॉकपिट ऑफ यूरोप कहीं की कॉकपिट कहा जाए। अच्छा मते वर्तमान तुम्हें गोटे कमेंट रे दियो ना कॉकपिट कहीं थाए एक्चुअली को कॉकपिट थाए देखो आंसर दियो एरोप्लेन भीमसेन कहले एरोप्लेन ओके वेरी गुड। तो एरोप्लेन रो जोठी पायलट बसे नाइ कि रे एरोप्लेन रे हाँ ठीक अछि छी हाँ एरोप्लेन रे जोठी पायलट बसे है ना से पायलट बसिबार स्थानटा को कॉकपिट कुआ जाय है ना आउ पायलट रो पाखरे पावर थाय कोन पूरा एरोप्लेन को कंट्रोल करबा पाए है ना से पायलट से कॉकपिट रे बसिकरी जोवाड़े हैंडल बुलेबो एरोप्लेन सियाडे जीवो ना नाही। तो सही बढ़िया बेल्जियम रे जिए वाटरलू रो युद्ध जीती जाउतिला से पूरा यूरोप को कंट्रोल करूतिला है ना माने एते फेमस जगह थिला बेल्जियम रो वाटरलू रो जो बैटल ग्राउंड सेठी जे जीतुतिला पूरा यूरोप रे ताकू माने पूरा माने दबदबा तार रहूतिला है ना पूरा यूरोप को कंट्रोल से कला बढ़िया होतिला। तो सेठी पई बेल्जियम को कॉकपिट ऑफ कोन कहा जाए यूरोप बोली कहा जाए। तो ताकु नोट रे मेंशन कर देबो कॉकपिट ऑफ यूरोप का को कहा जाए बेल्जियम रो ब्रसेल्स को कहा जाए ओके। डायमंड कटिंग पई फेमस किए ब्रसेल्स है ना बेल्जियम ओके मने रखिबो। नाटो रो हेड क्वार्टर कोठी अछि रे नाटो एन ए टी ओ नाटो एन ए टी ओ नाटो रो हेड क्वार्टर नाटो रो हेड क्वार्टर नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन नाटो रो हेड क्वार्टर कोठी अछि कमेंट रे टिके आंसर दियो। नाटो रो हेड क्वार्टर परीक्षा रे बहुत आसे नाटो रो हेड क्वार्टर नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन नाटो रो हेड क्वार्टर दियो आंसर दियो खाली नहीं बस नो आइडिया वेरी गुड। तापरे तापरे ब्रसेल्स ब्रसेल्स है ना भीमसेन सर देतिले ब्रसेल्स बेल्जियम रो ब्रसेल्स होची नाटो रो हेड क्वार्टर है ना परीक्षा रे पढ़ेगा नाटो नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन नाटो रो हेड क्वार्टर बेल्जियम रो ब्रसेल्स रे अछि है ना भूलिबो नाही खाता रे गारा ब्रसेल्स हला। नाटो नाटो रे केता मेंबर अछंती वर्तमान 29 मेंबर अछंती नाटो रे केते जण मेंबर अछंती वर्तमान 29 मेंबर अछंती वर्तमान नाटो रे हला नाटो रे 29 मेंबर अछंती मने रखिबो। नाटो ऑर्गेनाइजेशन कौन करे रे नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन कौन करे
ତୁମକୁ ମୁଁ ଗୋଟେ ମ୍ୟାପ୍ ଦେଖାଉଛି, ୱାର୍ଲ୍ଡ ମ୍ୟାପ୍ଟା ହେଲା, ଏଇଠି ଦେଖ ୱାର୍ଲ୍ଡ ମ୍ୟାପ୍ଟା ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୋ ହଉଥିବ। ଏତିକି ରିଜିଅନରେ, ନର୍ଥ ଆଟଲାଣ୍ଟିକ ରିଜିଅନରେ, ଏଇ ନର୍ଥ ଆଟଲାଣ୍ଟିକ ରିଜିଅନରେ ଯେତିକି କଣ୍ଟ୍ରି ଆସୁଛନ୍ତି, ଏଇଠି ଦେଖ ମୁଁ ଯେତିକି ଡ୍ର କରିଲି, ଏଇଟା ହଉଛି ଆମର ନର୍ଥ ଆଟଲାଣ୍ଟିକ। ଏଇ ନର୍ଥ ଆଟଲାଣ୍ଟିକ ରିଜିଅନରେ ମାନେ ପାଖକୁ ଲାଗିକିରି ଯେତିକି କଣ୍ଟ୍ରି ଅଛନ୍ତି ସେମାନେ ନାଟୋର ମେମ୍ବର ଅଛନ୍ତି, ହେ ନା, ସେମାନେ ନାଟୋର ମେମ୍ବର ଅଛନ୍ତି। କେତେ ଜଣ ମେମ୍ବର ଅଛନ୍ତି? 29 ଜଣ ମେମ୍ବର ଅଛନ୍ତି ହେଲା। ତାହେଲେ ମୋତେ କୁହ ନା, ନାଟୋରେ ଇଣ୍ଡିଆ ମେମ୍ବର ଅଛି ନା ନାହିଁ? ନାଟୋରେ ଇଣ୍ଡିଆ ଏଜ ଏ ମେମ୍ବର ଅଛି ନା ନାହିଁ? କମେଣ୍ଟରେ ୟେସ୍ ଅର୍ ନୋ ଦିଅ। ନାଟୋରେ ଇଣ୍ଡିଆ ମେମ୍ବର ହେବ ନା ନାହିଁ? ନୋ। ଚାଇନା, ଚାଇନା ହେବ ନା ନାହିଁ? ନୋ। ଭେରି ଗୁଡ୍, ଚାଇନା ବି ହେବ ନାହିଁ। ଭେରି ଗୁଡ୍, କ୍ଲିଅର ହେଲା, କ୍ଲିଅର ହେଲା ନା ରେ? ହଁ। ତ ନର୍ଥ ଆଟଲାଣ୍ଟିକ ଓସେନ୍ କୁ ଲାଗିକିରି ଯେତିକି ବି କଣ୍ଟ୍ରି ଆସୁଛନ୍ତି, ହେ ନା, ତ ମେନ୍ ମେନ୍ 29 କଣ୍ଟ୍ରିଜ ହେଉଛନ୍ତି ନାଟୋର ମେମ୍ବର, ହେ ନା, ନାଟୋର ମେମ୍ବର। ଯଦି କେହି ବି ଗୋଟେ ବାହ୍ୟ ଦେଶ, ହେ ନା, ବାହାରୁ କୌଣସି ଗୋଟେ ଦେଶ ଯିଏକି ନାଟୋର ମେମ୍ବର ନୁହେଁ, ସିଏ ଯଦି ନାଟୋର ମେମ୍ବର ଥିବା 29 କଣ୍ଟ୍ରି ଭିତରୁ ଜଣକୁ ଯଦି ବି ସିଏ ଆଟାକ୍ କଲା, ହେ ନା, ତାହେଲେ କ'ଣ ହବ? ବାକି ଯୋଉ 28ଟା କଣ୍ଟ୍ରି ମିଶିଥିଲେ ନା ନାଟୋରେ, ସେମାନେ ସବୁ ମିଶିକିରି ଏକା ସାଙ୍ଗରେ ହାମଲା କରିଦେବେ ଯୋଉ ଯୋଉ ଦେଶ ନାଟୋର ଗୋଟେ ମେମ୍ବର କୁ କିଏ ଡେଷ୍ଟ୍ରୟ କରିବା ପାଇଁ ଚେଷ୍ଟା କରିବ, ହେ ନା। ମାନେ ତାଙ୍କର ସଂଘ କେତେ ଷ୍ଟ୍ରଙ୍ଗ ଦେଖ, ନର୍ଥ ଆଟଲାଣ୍ଟିକ ଟ୍ରିଟି ଅର୍ଗାନାଇଜେସନରେ, ହେ ନା। ଆଉ ସେଠି ବଡ ବଡ଼ କଣ୍ଟ୍ରି ରହିଯାଇଛନ୍ତି, ଯେମିତି ଇଂଲଣ୍ଡ ରହିଯାଇଛି, ଆମର ୟୁକେ ରହିଯାଇଛି, ହେ ନା, ତାପରେ ଇଆଡ଼େ ଆମର ଫ୍ରାନ୍ସ ରହିଯାଇଛି, ୟୁଏସଏ ରହିଯାଇଛି, ହେ ନା, ବଡ଼ ବଡ଼ କଣ୍ଟ୍ରି ଗୁଡ଼ା ରହିଯାଇଛନ୍ତି, ପାୱାରଫୁଲ କଣ୍ଟ୍ରିଜ ମାନେ ରହିଯାଇଛନ୍ତି, ହେ ନା, ନାଟୋରେ। ତ ସେମାନେ କ'ଣ କରନ୍ତି, ଧରାଯାଉ ଇନା ଆମେ ଯଦି କହିବା ଇଣ୍ଡିଆ ଯିବ କ'ଣ ଫ୍ରାନ୍ସରେ ବମ୍ ପକେଇବା ପାଇଁ, ହେ ନା, ଇଣ୍ଡିଆ ପଳେଇଲା ଫ୍ରାନ୍ସରେ ବମ୍ ପକେଇବା ପାଇଁ, ହେ ନା, ତ ହାଲକା ଫୁଲକା ଛୋଟିଆ ଗୋଟେ ମର୍ଚି ବମ୍ ପକେଇ ଦେଇ ପଳେଇ ଆସିଲା, ଲଙ୍କା ବମ୍ ପକେଇ ଦେଇ ପଳେଇ ଆସିଲା, ଠୁସ୍ କରି ଫାଟିଗଲା। ଯଦି ସେଇ ଟାଇମରେ ବେଲଜିୟମ କହିଦେଇଛି ଯେ ଇଣ୍ଡିଆ ମୋର ଉପରେ ବମ୍ ଆଟାକ୍ କରିଛି, ତ ନାଟୋର ବାକି 28 ମେମ୍ବର ମିଶିକିରି ଇଣ୍ଡିଆ ଉପରେ ଏମିତି ବମ୍ ମାରା ମାରିବେ ଯେ ଇଣ୍ଡିଆ ଆଉ ସେ ନକ୍ସାରୁ ନି ଉଠିଯିବ। ତ ବୁଝିଗଲା ନାଟୋ କେତେ ପାୱାରଫୁଲ। ତ ନାଟୋର ହେଡକ୍ୱାର୍ଟର ବ୍ରସେଲ୍ସ ମନେ ରଖିବ, 29 ମେମ୍ବର ସେଠି ଅଛନ୍ତି, ହେ ନା। ଏହାର ଫୁଲ୍ ଫର୍ମ ଅଛି କ'ଣ, ନର୍ଥ ଆଟଲାଣ୍ଟିକ ଟ୍ରିଟି ଅର୍ଗାନାଇଜେସନ, ଭୁଲବ ନାହିଁ, ଲେଖିବ ଖାତାରେ, ଚାଲ ଖାତାରେ ଗାର। ତାପରେ ନେକ୍ସଟ ଆସ, ଏଇଟା ମୁଁ ତୁମକୁ ନାଟୋ ବୁଝେଇଦେଲି, ବୁଝେଇଦେଲି, ହେ ନା। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଯିବା କୋଉଠି, ବେଲଜିୟମ ଗଲା, ବେଲଜିୟମ ପରେ ଆମେ ଯିବା ବର୍ତ୍ତମାନ ଲକ୍ସେମବର୍ଗକୁ, କୋଉଠି ଯିବା, ଲକ୍ସେମବର୍ଗ। ଏଇଠି ନେଦରଲାଣ୍ଡ ଗଲା, ଏଠି ବେଲଜିୟମ ଗଲା, ଏଇଠି ଅଛି ନେଦରଲାଣ୍ଡ, ଲକ୍ସେମବର୍ଗ ଗୋଟେ ଛୋଟିଆ ଦେଶ, ଲକ୍ସେମବର୍ଗ ହେଲା। ଲକ୍ସେମବର୍ଗର କ୍ୟାପିଟାଲ ହେଉଛି, ସେଇ ଲକ୍ସେମବର୍ଗ ସିଟି, ବହୁତ ଛୋଟିଆ ଦେଶଟା। ତ ଲକ୍ସେମବର୍ଗର ସ୍ପେସିଆଲିଟି ହେଉଛି କ'ଣ ରେ, ଲକ୍ସେମବର୍ଗର ସ୍ପେସିଆଲିଟି ହେଉଛି ଏଠି ଗୋଟେ କମନ୍ ପାର୍ଲିଆମେଣ୍ଟ ଅଛି, କମନ୍ ପାର୍ଲିଆମେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ୟୁରୋପ। ଯେମିତି ପ୍ରତ୍ୟେକ ଦେଶ ନିଜର ନିଜର ତ ଗୋଟେ ପାର୍ଲିଆମେଣ୍ଟ ବନେଇଥାନ୍ତି, ହେ ନା, ପ୍ରତ୍ୟେକ ଦେଶ ନିଜର ନିଜର ପାର୍ଲିଆମେଣ୍ଟ ଥାଏ, ଯେମିତି ଜର୍ମାନୀର ତାର ସ୍ୱତନ୍ତ୍ର ଅଲଗା ଥିବ, ହେ ନା, ପୋଲାଣ୍ଡର ତାର ଅଲଗା ଥିବ, ୟୁକ୍ରେନର ଅଲଗା ଥିବ, ରୋମାନିଆର ଅଲଗା ଥିବ, ବ୍ରୁସେଲ୍ସ ବେଲାରୁସରେ ଅଲଗା ଥିବ, ଫ୍ରାନ୍ସର ଅଲଗା ଥିବ, ସ୍ପେନ୍ ପର୍ତ୍ତୁଗାଲ ଇଂଲଣ୍ଡ, ତାଙ୍କର ସମସ୍ତଙ୍କର ଅଲଗା ଅଲଗା ପାର୍ଲିଆମେଣ୍ଟ ତ ଅଛି। ତାର ବାଦରେ ସେମାନେ ଆଉ ଗୋଟେ କମନ୍ ପାର୍ଲିଆମେଣ୍ଟ ବନେଇଛନ୍ତି, ହେ ନା, ଯୋଉଥିରେ ଏଇ ଯୋଉ ବାକି ଦେଶମାନେ ରହିଲେ, ଏମାନେ ସବୁ ଦେଶ ୟୁରୋପର ଯେତିକି କଣ୍ଟ୍ରି ରହିଲେ, ସମସ୍ତଙ୍କର ଯୋଉ ମେନ୍ ମେନ୍ ଲିଡର ମାନେ ଆସିକିରି ସେଇ କମନ୍ ପାର୍ଲିଆମେଣ୍ଟ ବସିକିରି ଡିସିଜନ ନିଅନ୍ତି, ଏମିତି ଡିସିଜନ ନିଆଯାଏ ଯୋଉଟା କି ପୁରା ୟୁରୋପ କଣ୍ଟିନେଣ୍ଟ ପାଇଁ ବେନିଫିଟ ଥାଏ, ହେ ନା। ସେଇଭଳିଆ ଗୋଟେ କମନ୍ ପାର୍ଲିଆମେଣ୍ଟ ବସେଇଛନ୍ତି ଲକ୍ସେମବର୍ଗରେ, କୋଉଠି, ଲକ୍ସେମବର୍ଗରେ, ହେ ନା। ତ ୟୁରୋପର କମନ୍ ପାର୍ଲିଆମେଣ୍ଟ କୋଉଠି ଅଛି, ଲକ୍ସେମବର୍ଗରେ ଅଛି, ଯୋଉଥିରେ କି ମାନେ ୟୁରୋପର ଯେତିକି ଦେଶ ଅଛନ୍ତି ସବୁ ଦେଶର ମୁଖ୍ୟ ମେମ୍ବର୍ସ ମାନେ ଆସିକିରି ଏଠି ବସନ୍ତି, ଆଉ ଡିସିଜନ ନିଆଯାଏ ପୁରା ୟୁରୋପ ପାଇଁ କୋଉଟା ବେନିଫିଟ ହବ, ହେ ନା।
यूरोप पे कोठी बेनिफिट हबो एतकी क्लियर हिला कि रे जदी क्लियर होची टिके लिखो यस जदी क्लियर होची लिखो टिके यस ओके कॉमन पार्लियामेंट कोठी रे लक्जमबर्ग रे तो देखो से माने केते तांको चिंताधारा माने केते एडवांस होची जे से माने निजोर देशर तो गुटे पार्लियामेंट रहउची ता संगरे से माने एम्ती गुटे पार्लियामेंट बनौ चंती जे जा द्वारा रे कि पूरा यूरोप कॉन्टिनेंट ताकु से माने को माने हैंडल करबा आ मा ताको प्रोग्रेस आ डेवलपमेंट बहुत भल भाव रे ई परबो सेईथि पई रे सेईथि पई वेस्टर्न कंट्रीज गुडा एते डेवलप सेईथि पई वेस्टर्न कंट्रीज गुडा एते डेवलप फ्रांस को देखो जर्मनी को देखो बेल्जियम को देखो है ना तापर याडे अमर ये इटली को देखो है ना पुर्तगाल को देखो इंग्लैंड को देखो अरे एते डेवलप की पई हेले से माने एज जितोटा पई हेले से माने गुटे कॉमन पार्लियामेंट रे मेन मेन लीडर आसीकरी एम्प्टी डिसीजन निया जाय जे सबु कंट्री रो डेवलपमेंट होई जाय किंतु एशिया रे सेमती यदि कॉमन पार्लियामेंट गुटे थांता है ना पूरा एशिया डेवलपमेंट ही थांता वर्तमान एशिया रो मैक्सिमम कंट्री तो वर्तमान डेवलपिंग रे अछंती डेवलप्ड लेखा ही ना ईडी केबे लागबो के जान जानी ना डेवलपिंग रे अछि है ना आईएनजी रे चालू छंती सबु किंतु वेस्टर्न रो थिंकिंग केते डेंजर देखो से माने केते एडवांस होचंती निजर देशो पई गुटे कॉमन पार्लियामेंट बनेई दिचंती जो थिरे की माने विभिन्न देशर लोक माने आसीकरी कोन करूचंती बसीकरी किछि गुटे डिसीजन निया जाउची जोटा की सबु देशो पई गुटे बेनिफिट होची किंतु एशिया रे सेमती नाही नी एशिया रे जदी भी गुटे पार्लियामेंट बनेई दिया जीवो ना कॉमन पार्लियामेंट एशिया रे तो एशियार लोग तो झगड़ा लगी करी मरी जिमे चाइना कहबो मोर देश रे तार हेडक्वार्टर हबो इंडिया कहबो मोर देश रे हबो पाकिस्तान कहबो मोर देश रे हेडक्वार्टर हबो ए माने तो सेठी ने मारा पिटाई मरी जिमे आ की हबो कहो है ना तो एशिया रे सेती पाई किछि डेवलपमेंट ही हेते ने तो झगड़ा सोते ने आ की सिया तार घरे देखु छी सिया तार घरे देखु छी से तार घरे देखु छी एम्ती देखले तो मारा पिटा हमे आ की हमे तो सेती पाई इंडिया पाकिस्तान चाइना एम्ती झगड़ा लागी मरु छन ना की कोइ जो को एतकी क्लियर लेना रे यस ले कह लाले ओके चलो वेरी गुड सो लक्जमबर्ग रे कॉमन पार्लियामेंट अछि है ना ओके नेक्स्ट क्वेश्चन नेक्स्ट जीवा तो लक्जमबर्ग को मने रखिबो रे एटा मु इरेज कर दउ छी इरेज कर दउ छी ओके तापरे लक्जमबर्ग सरला एठी हमर पढ़ला कौन नेदरलैंड पढ़ला पढ़लु तापरे हमें एठी पढ़लु बेल्जियम पढ़लु हाँ रे आ गुटे जिन सॉरी स्किप हो जाउतला नेदरलैंड रे गुटे जगह अछि नेदरलैंड गुटे जगह अछि तो नेदरलैंड रेडी आम्स्टरडम रोटरडम स्ट्राडम तीनटा जिनसो हमें पढ़लु तार बाद नेदरलैंड रे आ गुटे जगह अछि हेग हेग कोन रे हेग नेदरलैंड रे आते थानो अछि स्पेलिंग रे एच ए जी यू ई हेग हेग नेदरलैंड रे आ गुटे प्लेस अछि कोन रे हेग हला कमेंट रे मते आंसर दियो हेग काहे की फेमस नेदरलैंड रो आ गुटे स्थान हेग एच ए जी यू ई हेग काहे की फेमस रे कमेंट बॉक्स रे आंसर दियो ना काहे की फेमस हेग नेदरलैंड रो आ गुटे प्लेस हेग ओके ओके तो चलो चलो तो किसी पिला कहले नो आईडिया किसी पिला कहले एनसर दे है ना ओके नीरो सिंधु आबू ठीक उत्तर दे
ଇଣ୍ଟରନ୍ୟାସନାଲ କୋର୍ଟ ଅଛି ରେ, ଇଣ୍ଟରନ୍ୟାସନାଲ କୋର୍ଟ ଅଛି କୋଉଠି? ହେଗ ରେ, ହେଗ ରେ, ଏଇଠି ଦେଖ, ଏଇଠି ଯୋଉ ମୁଁ ଲେଖିଛି ହେଗ, ଏଇଠି ଅଛି ଆମର କ'ଣ, ହେଗ ରେ ଅଛି ଇଣ୍ଟରନ୍ୟାସନାଲ କୋର୍ଟ ଅଫ ଜଷ୍ଟିସ ଆଇଜେସି, ନାଇଁ ଆଇଜେସି କାହିଁ ହେଲା, ଆଇସିଜେ ହେଲା, ହଁ ଆଇସିଜେ, ଇଣ୍ଟରନ୍ୟାସନାଲ କୋର୍ଟ ଅଫ ଜଷ୍ଟିସ, ଇଣ୍ଟରନ୍ୟାସନାଲ କୋର୍ଟ ଅଛି ରେ କୋଉଠି, ହେଗରେ ଅଛି, ପରୀକ୍ଷାରେ ପଡ଼ିଛି ଏଇଟା ବହୁତ ଥର। ଇଣ୍ଟରନ୍ୟାସନାଲ କୋର୍ଟ ଅଫ ଜଷ୍ଟିସ କୋଉ କଣ୍ଟ୍ରିରେ ଅଛି, କୋଉ କଣ୍ଟ୍ରିରେ, ନେଦରଲାଣ୍ଡ, ପ୍ଲେସଟା କ'ଣ ରେ, ହେଗ, ପ୍ଲେସଟା କ'ଣ ରେ, ହେଗ, ଭେରି ଗୁଡ୍, ମନେ ରହିଲା ନା ରେଟ କି, ଗାରାଓ ଖାତାରେ, ଗାରାଓ ଖାତାରେ, ଗାରାଓ ଖାଲି ନାଇଁ ବସ, ଇଣ୍ଟରନ୍ୟାସନାଲ କୋର୍ଟ ଅଫ ଜଷ୍ଟିସ ନେଦରଲାଣ୍ଡର ହେଗରେ ଅଛି, ହେନା, ଓକେ ଓକେ, କ୍ଲିୟର ହେଲା, ଇଣ୍ଟରନ୍ୟାସନାଲ କୋର୍ଟ ଅଫ ଜଷ୍ଟିସ। ତ ଏଠୁ ଆଉ ଗୋଟେ କ୍ୱେଶ୍ଚନ ଯାଉଛି ରେ, ଏଠି ତୁମ ପାଇଁ ଆଉ ଗୋଟେ କ୍ୱେଶ୍ଚନ ଯାଉଛି। ତ ଇଣ୍ଟରନ୍ୟାସନାଲ କୋର୍ଟ ଅଫ ଜଷ୍ଟିସ ରେ ଇଣ୍ଡିଆରୁ ବି ଜଣେ ଜଜ୍ ଅଛନ୍ତି ନା, ଇଣ୍ଡିଆରୁ ବି ଜଣେ ଜଜ୍ ହେଇକିରି ଅଛନ୍ତି ଇଣ୍ଟରନ୍ୟାସନାଲ କୋର୍ଟ ଅଫ ଜଷ୍ଟିସ ରେ, ନା ଇଣ୍ଡିଆରୁ ଜଣେ ଜଜ୍ ହେଇଛନ୍ତି, ତାଙ୍କର ନାମ ରେ, ତାଙ୍କର ନାମ, ଇଣ୍ଟରନ୍ୟାସନାଲ କୋର୍ଟ ଅଫ ଜଷ୍ଟିସ ରେ ଇଣ୍ଡିଆରୁ ଜଣେ ଜଜ୍ ଅଛନ୍ତି, ତାଙ୍କର ନାମ ଏଇ ନେଦରଲାଣ୍ଡରେ, ଜାଣିଛ କି ରେ? ଦେଖ ଏଠି ଲେଖି ଦଉଛି, ଲେଖି ଦଉଛି, ଦଲବୀର ଭଣ୍ଡାରୀ, ହେନା, ଇଣ୍ଡିଆରୁ, ଇଏ ଇଣ୍ଡିଆରୁ ବିଲଙ୍ଗ କରୁଛି ଇଣ୍ଟରନ୍ୟାସନାଲ କୋର୍ଟ ଅଫ ଜଷ୍ଟିସ ରେ, ଇଣ୍ଡିଆରୁ ବି ଜଣେ ଜଜ୍ ଅଛନ୍ତି, ତାଙ୍କର ନାମ ହେଉଛି ଦଲବୀର ଭଣ୍ଡାରୀ, ହେନା, ଦଲବୀର ଭଣ୍ଡାରୀ, ଆଇ ସି ଜେ, ଇଣ୍ଟରନ୍ୟାସନାଲ କୋର୍ଟ ଅଫ ଜଷ୍ଟିସ ରେ କେତେ ଜଣ ଜଜ୍ ଅଛନ୍ତି, 15 ଜଣ ଅଛନ୍ତି, ଇଣ୍ଟରନ୍ୟାସନାଲ କୋର୍ଟ ଅଫ ଜଷ୍ଟିସ ରେ 15 ଜଣ ଜଜ୍ ବସନ୍ତି, ହେନା, ଆଉ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଜଜ୍ର କାର୍ଯ୍ୟକାଳ ହେଉଛି 9 ବର୍ଷ, 9 ଇୟର୍ସ, ପ୍ରତ୍ୟେକ ଜଜ୍ 9 ବର୍ଷ ପାଇଁ ସେଠି କାମ କରେ, ଇଣ୍ଟରନ୍ୟାସନାଲ କୋର୍ଟ ଅଫ ଜଷ୍ଟିସ ରେ 15 ଜଣ ଜଜ୍ ଅଛନ୍ତି, ଇଣ୍ଡିଆରୁ ଅଛନ୍ତି ଦଲବୀର ଭଣ୍ଡାରୀ, ହେନା, ତାର ହେଡକ୍ୱାର୍ଟର ଅଛି ହେଗ, ଏଚ୍ ଏ ଜି ୟୁ ଇ ହେଗ, ଅଛି, ଏତିକି ଜିନିଷ କ୍ଲିୟର ହେଲା ହେଲେ ଲେଖ ୟେସ୍, ଏତିକି ଜିନିଷ କ୍ଲିୟର ହେଲା ହେଲେ ଲେଖିଦିଅ ୟେସ୍, ଓକେ, ଭେରି ଗୁଡ୍, ଭେରି ଗୁଡ୍, ଚାଲ ତାପରେ ଆମେ ଏଠି ତିନିଟା କଣ୍ଟ୍ରି ପଢ଼ିଲୁ, ଗୋଟେ ଅଛି ନେଦରଲାଣ୍ଡ, ବେଲଜିୟମ ଆଉ ଲକ୍ସମବର୍ଗ, ଏଇ ତିନି ଜଣଙ୍କୁ ମିଶେଇକିରି ସେଇ କଣ୍ଟ୍ରିର ଗ୍ରୁପଟାକୁ କ'ଣ କୁହାଯାଏ, ଟାଇପ୍ କର, ତିନିଟା କଣ୍ଟ୍ରିର ଗ୍ରୁପଟାକୁ କ'ଣ କୁହାଯାଏ, ଭେରି ଗୁଡ୍, ଓକେ, ବେନେଲକ୍ସ, ଚାଲ ଚାଲ ବେନେଲକ୍ସ, ଭେରି ଗୁଡ୍, ବେନେଲକ୍ସ, ହଁ ଭୁଲିବ ନାଇଁ ରେ, ବେନେଲକ୍ସ, ଚାଲ ଆଗକୁ ବଢ଼େଇବା, ଆଗକୁ ଯିବାରେ, ହେନା, ଏଠି ବହୁତ ଡିସ୍କସନ ହେଲା, ନେକ୍ସଟ ନେକ୍ସଟ ଆସ, ଫ୍ରାନ୍ସ ଆସ, ଫ୍ରାନ୍ସ, ଫ୍ରାନ୍ସ ଯିବା, କୋଉଠି ଯିବା, ଫ୍ରାନ୍ସ ଯିବା, ସମସ୍ତେ ନିଜର ନିଜର ଆଟଲାସରେ ଫ୍ରାନ୍ସକୁ ଦେଖ, ତାର କ୍ୟାପିଟାଲକୁ ମାର୍କିଂ କର, ହେନା, ଚାଲ ସେତିକିକୁ ମୁଁ ଏଇଟା ସ୍କ୍ରିନ୍ଟା ମୁଁ ରବରରେ ଲିଭଉଛି, ଚାଲ ନିଜର ନିଜର ଆଟଲାସରେ ଦେଖ, ଫ୍ରାନ୍ସ, ଓକେ, ତ ଦେଖରେ ଏଇଟା ଆମର ଫ୍ରାନ୍ସ, ଫ୍ରାନ୍ସର କ୍ୟାପିଟାଲ, ଫ୍ରାନ୍ସର କ୍ୟାପିଟାଲ କ'ଣ ରେ, ଟିକେ ଟାଇପ୍ କର ନା, ଫ୍ରାନ୍ସର କ୍ୟାପିଟାଲ, ଫ୍ରାନ୍ସର କ୍ୟାପିଟାଲ ପ୍ୟାରିସ, ପ୍ୟାରିସ, ଭେରି ଗୁଡ୍, ପ୍ୟାରିସ, ଫ୍ରାନ୍ସର କ୍ୟାପିଟାଲ ପ୍ୟାରିସ, ଓକେ।
ओके हाँ समस्तंकर करेक्ट आंसर आसुची रो तो क्वेश्चन एठी पचारे कौन एग्जाम रे क्वेश्चन एटा नाही पचारे कारण फ्रांस गोटे एते फेमस कंट्री आ तार कैपिटल भी एते फेमस पेरिस समस्ते जानती तो सेथि पई क्वेश्चन एटू आसे ही नहीं और क्वेश्चन आसे कि एग्जाम रे फ्रांस रो जो ए पेरिस तार कैपिटल ता अछि पेरिस कोउ नदी कूल रे अछि फ्रांस रो कैपिटल पेरिस कोउ नदी कूल रे अछि क्वेश्चन एटा आसे देखो ना तुमर पॉलिटिकल मैप रे तुमर जो पॉलिटिकल मैप अच्छी सेठी तुम्हें पाइबो रिवर साइन रिवर साइन रिवर हाँ वेरी गुड मन रखबो रे साइन रिवर पेरिस यार पाखरे अच्छी साइन रिवर जेते भी फेमस कंट्री बा डेवलप्ड कंट्री अच्छा तांकर इम्पोर्टेंट सिटीज गुड़ा बा कैपिटल गुड़ा तांकर लोकेशन मन रखिथ्व जे माने को जगार रोचा है ना साइन रिवर हला भूलबो नाही तो क्वेश्चन एटा आसे फ्रांस रो पेरिस समस्ते जानती किंतु क्वेश्चन एटा पचारे जे को रिवर पाखरे अछि साइन रिवर ओके तो चलो मुन आमर मैप को नहीं जाउछे तुमको एठी एटा होछि पेरिस आ एठी एपोटे जाई छि साइन रिवर है ना साइन रिवर तो एठू तुमको आ गुटे क्वेश्चन आसीबो एठू आ गुटे तुमको क्वेश्चन पचारी जीवो एठी आमे जो साइन रिवर पढ़लु ए साइन रिवर जाइकिरी कोठी पढ़ुची साइन रिवर जाइकिरी कोठी पढ़ुची लेख आटलास रे देखो आ टाइप करो साइन रिवर कोठी जाइकिरी पढ़ुची साइन रिवर आटलास रे देखो निजे खोजो साइन रिवर कोठी जाइकिरी पढ़ुची वेरी गुड नीर सिंधु आंसर आसला इंग्लिश चैनल पाउच कि इंग्लिश चैनल समस्त इंग्लिश चैनल पाउच हेल्ले यस लिख साइन रिवर जाकर इंग्लिश चैनल रे पड़ी वेरी गुड हाँ तो मन रखब पेरिसटा इंग्लिश इंग्लिश कौन कौन पेरिसटा साइन रिवर कूल अच्छी साइन रिवर जाकर इंग्लिश चैनल रे पड़ी ओके तीन टा क्वेश्चन एटी तुम्हे क्लियर हेलो नेक्स्ट मु आउ थरे से मैप को नहीं जाऊची सेठी आउ किछि तुमको एटी साइन रिवर हला लिबे हाँ एटी हमें पेरिस पढ़ुथिली रे रे गोटे बहुत फेमस टावर अच्छी रे टावर रो नाम की कह कि मोबाइल टावर अच्छी जेटा पेरिस रे गोटे टावर अच्छी विराट बोर्ड टावर वेरी गुड आंसर आसी गला आईफेल टावर की टावर रे आईफेल टावर ओके नेक्स्ट क्वेश्चन पेरिस रे कहार हेडक्वार्टर अछि पेरिस रे कहार हेडक्वार्टर अछि देखो एटी लिखुछि यूएनईएससीओ यूनेस्को यूनेस्को रो हेडक्वार्टर पेरिस रे अछि यूनेस्को रो हेडक्वार्टर पेरिस रे अछि खतारे गाराओ यूनेस्को रो हेडक्वार्टर पेरिस रे अछि है ना पेरिस रे अच्छी यूनेस्को रो फुल फॉर्म यूनाइटेड नेशन फॉर एजुकेशनल साइंटिफिक एंड कल्चरल ऑर्गेनाइजेशन यूनाइटेड नेशन फॉर एजुकेशनल साइंटिफिक कल्चरल ऑर्गेनाइजेशन है ना यार हेडक्वार्टर पेरिस रे अच्छी आउ थरे यूनाइटेड नेशन फॉर एजुकेशनल साइंटिफिक कल्चरल ऑर्गेनाइजेशन यूनेस्को रो हेडक्वार्टर पेरिस रे अछि हला लेखलो लिभै देली ताले पेरिस रे आमे की पढ़लु पेरिस होछि फ्रांस रो कैपिटल पेरिस होछि साइन नदी कूल रे अछि पेरिस रे बहुत फेमस आइफेल टावर अछि पेरिस रे यूनेस्को रो हेडक्वार्टर अछि हला ठीक
हेला क्लियर हेला कि रे। तापर आ गुटे प्लेस देखो पेरिस पाखरे आ गुटे एठी प्लेस अछि एटा देखो बॉर्डक्स ए देखो बॉर्डक्स पेरिस रो ठीक तलवारे टिके पाइबो बॉर्डक्स बॉर्डक्स जदि पाउछो यस टाइप कर दियो बॉर्डक्स पाउछो यस टाइप कर दियो तापर मु तार स्पेशलिटी कहू ओके तो बॉर्डक्स समस्ते पाइलो तो बॉर्डक्स टा फेमस फॉर वाइन इंडस्ट्रीज। वाइन इंडस्ट्रीज मदो उत्पादन बॉर्डक्स रे प्रचुर परिमाण रे करा जाए। बॉर्डक्स बॉर्डक्स इज फेमस फॉर वाइन इंडस्ट्रीज है ना। वाइन इंडस्ट्री मदो बहुत सेडी उत्पादन करा जाए रे। जदी मदो मगेबार थिवो वाइन डायरेक्ट बॉर्डक्स को कॉन्ट्रैक्ट करबो है ना। होम डिलीवरी करी कि जिवे सेगा बहुत सस्ता मिलबो हला। सेडा भी मदो मदो को कौ ब्रांड रो रे मदो मिले बहुत हाई हाई दाम वाला माने कि कॉस्टली मदो मिले है ना। शैंपेन बोतल देखी जो मदर शैंपेन बोतल टीवी गारे देखी जो ना ना एमती बोतल टाकू एमती एमती हलैबे देख करी ठीपी टाकू जाकी देले गोटे कौन बारे फेण आकार रो बारे पार्टी करन सेट रे अधा पियो अधा पकान पानी शैंपेन है ना। तो शैंपेन वाइन इज फेमस फॉर बॉर्डक्स फ्रांस है ना। से बोतल टार नी दाम पखापाखी तो हजारे पखापाखी रेट थाए है ना। है ना एते दाम दे करी मोद पियन सेट कर लो। आउ आमर एत कर लो की हेले आस्का फटी 10 टंका रे गुटे पाउच मारी दे करी उल्टी था नाल धारे है ना। तांकर 1000 टंका दे मोद पियन रे हैला माने की कहबो। आमर याडे मद आमर याडे जो मद अछि ना रे अल्कोहल क्वांटिटी सेठी कते थाय जानिछो से आस्का फटी गार जे पाउच रे मिले सेटा पानी पाउच पीउ छो ना बदो पाउच पीउ छो जणा नाही पड़े सेम टाइप रो पाउच बनै तने की बड़ बड़ है ना। सेटी अल्कोहल रो क्वांटिटी 50 रो 60% थाए है ना। 50 रो 60% थाए जाकू पिए ले छो हले से बाया हे जाए जहां हले जाके हले गाड़ी दिए है ना। जाईगिरी नालिया रे ढुकी जाय थाए को नाल रे गोटे देखरी कहबो म्युनिसिपैलिटी वाला रास्ता रे नाल खुड़ी दे छन कहबो है ना। तो एई मेती आ तांकर जाउची जो शैंपेन बोतलटा सेठी अल्कोहल रो क्वांटिटी मात्र 10 to 20% थाए बहुत कम 10 रु 20% अल्कोहल थाए। तापर आउ गुटे आसे कोन आमर रम गुटे आसे नै ना आर यू एम रम आर यू एम रम माथाल को पचारीले तार फुल फॉर्म बहुत बढ़िया बताए। आर यू एम रे कोन रेगुलर यूज्ड मेडिसिन कोए रम है ना। रेगुलर यूज मेडिसिन कोए सेठी 30 रु 40% अल्कोहल रोए है ना। आउ तापर आ गुटे अछि विस्की सेटा कॉस्टली टा है ना। वाइन टा है ना सेटरे भी सेई पाखा पाखी 30-40% रोहे कोन अल्कोहल रुए। आ गुटे अछि बियर है ना। बियर टा तो बहुत सस्ता नी प्राय मिली जाए किंतु आमर ए देसी मदो टू सस्ता नाही है ना। सेटा विदेशी टा बियर टा आ बियर रे मात्र 8 to 10% अल्कोहल थाए। अल्कोहल क्वांटिटी माने बहुत कम रखी थांती बियर रे है ना। आ जाकू बियर पियै दबो है ना। जाकू बियर पिएबो से ठीक ठाक बैलेंस ही करी थिवो है ना। किंतु ताकू जदी आस्का फटी पिए देइछो से आउ गोला रे बाबा आउ ता चांस नहीं गोला से उल्टीला। तो चलो ठीक अछि बाहागर रे सही सस्ता मत पिए करी नाचेइबो तमे है ठीक अछि। चलो आमे नेक्स्ट जीवा तो सैंपिन सैंपिन मदो पाई रे। सैंपिन मदो पाई बोडॉक्स फेमस है ना। आउ गुटे प्लेस मु तुमको कहूछि आउ गुटे अच्छी एठी देखो बॉर्डक्स तले आउ गुटे अच्छी टुलूज। बॉर्डक्स तले आउ गुटे स्थान पाइबो रे टुलूज। टुलूज फ्रांस रो जो बॉर्डक्स पढ़लू तार तले आउ गुटे पाइबो टुलूज। टुलूज जदी पाउचो समस्ते लेखो यस टुलूज पाइलो हेले लेखो यस टुलूज टुलूज। ओके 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 टुलूज पाइलो समस्ते। से टुलूज इज फेमस फॉर एरोप्लेन इंडस्ट्रीज। एरोप्लेन इंडस्ट्रीज टुलूज रे एरोप्लेन इंडस्ट्रीज अच्छी प्रचुर मात्रा रे एरोप्लेन तैयारी हुए सेठी बड़ो बड़ो एरोप्लेन तैयारी हुए टुलूज रे है ना। जेमती कि आमर केमती बड़ो एरोप्लेन जेमती कौन बोइंग 777 एमती बोइंग रो जेमती बड़ो बड़ो एरोप्लेन गा अच्छी सेमती टुलूज रे फ्रांस रे एरोप्लेन तैयारी करा जाए है ना। ओके
टुलुज रे एरोप्लेन इंडस्ट्री। तो आ गुटे क्वेश्चन रे आमर जो तुमको मु जते बड़े मु नॉर्थ अमेरिका पढ़ेली सेठी मु तुमको पढ़ाई कौन एरोप्लेन इंडस्ट्री जमती बोइंग बोइंग रो जो एरोप्लेन अछि बोइंग है ना एरोप्लेन जो आमर कमर्शियल फ्लाइट गुड़ा बोइंग सब बड़ एरोप्लेन सेटा कोठी तैयारी हुए तार संगरे एफ 16 एफ 21 है ना ए टाइप रो जो फाइटर जेट गुड़ा अछि एगुड़ा कोठी तैयारी होउछि तापरे अपाची हेलीकॉप्टर्स एगुड़ा कोठी तैयारी होउछि है ना को कंट्री प्लेस्टर नाम को फटाफट मने थिबो जो माने नॉर्थ नॉर्थ अमेरिका पढ़ेली वाले थिलो है ना बोइंग एफ 16 एफ 21 है ना अपाची हेलीकॉप्टर्स ठीका कोठी मने पड़ुछि नॉर्थ अमेरिका यूएसए रो गुटे जगह वेरी गुड श्रद्धा लिखिले सिएटल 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 रे नॉर्थ अमेरिका रो गोटे प्लेस अछि सिएटल जोटा कि हमरो को साइड रे रहइबो वेस्टर्न साइड रे रहइबो यूएसए रो पश्चिम साइड रे रहइबो वेरी गुड हां सिएटल तो सेठी सबुठु बडो कमर्शियल फ्लाइट का जेंती बोइंग बोइंग कंपनी रो सिएटल रे तयारी हुए फाइटर जेट एफ 16 एफ 21 एगुडा एफ रो जेत की अछि है ना तापरे अपाची हेलीकॉप्टर फाइटर जेट एई गुडा सबु सेठी तयारी होई कोठी सिएटल रे तयारी होई तो सेई भलिया जेमती यूएसए रे सिएटल एरोप्लेन इंडस्ट्रीज पई बहुत फेमस तो सेई भलिया फ्रांस रे टुलूज फ्रांस रो गोटे जगह छि टुलूज जोटा एरोप्लेन इंडस्ट्रीज पई बहुत फेमस हैला क्लियर हैला कि यदि क्लियर हैला तो लिखो यस तापर मु आकु जाऊ छी ओके तापर मु आकु जाऊ छी हां वेरी गुड तापर मु आकु जाऊ छी आउ गुटे फ्रांस रे आउ गुटे प्लेस अछि एठी पाउच देखो मोनाको पाउच मोनाको देखो ना एठी जोठी मु चिन्ह दउ छी देखो पेन जोठी मु बुलाउ छी मोनाको अटलास रे मोनाको देखो पाइलो जदी यस करो मोनाको ओके पाई गलो मोनाको वेरी गुड मोनाको सो मोनाको रे लेखो मोनाको रे लेखियो सेटी कोन एटा होची सेकंड स्मॉलेस्ट कंट्री इन द वर्ल्ड सेकंड स्मॉलेस्ट कंट्री इन द वर्ल्ड वर्ल्ड रो सेकंड स्मॉलेस्ट कंट्री इन द वर्ल्ड मोनाको हला लेखिलो ओके सेकंड स्मॉलेस्ट कंट्री ये जदि सेकंड रे आसीला तो सबुटु फर्स्ट बा स्मॉलेस्ट कंट्री इन द वर्ल्ड किया है वो स्मॉलेस्ट कंट्री इन द वर्ल्ड किया छ वेरी गुड वेटिकन सिटी वेरी गुड हां भीमसेन बाबू श्रद्धा समस्त ठीक उत्तर दउछन रे खैरी है ना समस्त ठीक उत्तर रे समस्त ठीक उत्तर दउछ कोन रे वेटिकन सिटी होची स्मॉलेस्ट मोनाको होची सेकंड स्मॉलेस्ट भूलबो नै मोनाको सेकंड स्मॉलेस्ट मोनाको नाम रे गोटे बिस्कुट भी आसुथिला अगरे लुणी बिस्कुट ता खाइथिबो मोनाको गोल गोल मोनाको बिस्कुट है ना मोनाको पूरा स्मेल कोन स्पेलिंग भी सेम सबु से मोनाको हैला ओके मोनाको लिखिलो ओके मु आउ थरे मैप को जाउ छी आउ गोटे प्लेस मु तुमको कहिबी एडी लेखो लियोन लियोन बा लायन पाउचो एठी मोनाको उपरे लायन बा लियोन है ना एठी होची हमरो इट इज फेमस फॉर कौन इंटरनेशनल पुलिस पुलिस तो पुलिस निजर निजर गोटे गोटे तो था है ना एटा इंटरनेशनल पुलिस एठी संस्था अछि तार हेडक्वार्टर लायन रे अछि इंटरनेशनल पुलिस रो गोटे संस्था अछि जहार हेडक्वार्टर लायन रे अछि है ना फटाफट लिखि दबो लायन ता परे आ गोटे जिंस अछि
ଏଠି ଦେଖ ଆଉ ଗୋଟେ ଜିନିଷ ପ୍ଲେସ୍ ମୁଁ ଦେଖାଉଛି, ଆଇଲାଣ୍ଡ ଗୋଟେ ଦେଖ ଏଠି, ଫ୍ରାନ୍ସର ଆଇଲାଣ୍ଡ କର୍ସିକା ଆଇଲାଣ୍ଡ ହେ ନା, ମେଡିଟେରିନିଆନ୍ ସିରେ ଫ୍ରାନ୍ସର ଗୋଟେ ଆଇଲାଣ୍ଡ ଅଛି କର୍ସିକା ଆଇଲାଣ୍ଡ, କି ଆଇଲାଣ୍ଡରେ କର୍ସିକା ଆଇଲାଣ୍ଡ, ଓକେ ମନେ ରଖିବ ଫ୍ରାନ୍ସର କର୍ସିକା ଆଇଲାଣ୍ଡ, ଓକେ ଭେରି ଗୁଡ଼। ତାହେଲେ ଆମେ ଫ୍ରାନ୍ସରେ କି କି ପଢ଼ିଲୁ, କି କି ପଢ଼ିଲୁ ଆମେ ଫ୍ରାନ୍ସରେ, ଫ୍ରାନ୍ସରେ ଆମେ ପଢ଼ିଲୁ ବର୍ଡକ୍ସ ପଢ଼ିଲୁ, ଟୁଲୁଜ୍ ପଢ଼ିଲୁ, ମୋନାକୋ ପଢ଼ିଲୁ, ଲାୟନ୍ ପଢ଼ିଲୁ, ପ୍ୟାରିସ୍ ପଢ଼ିଲୁ ହେ ନା, ତାପରେ ଏଠି ଆମେ ସାଇନ୍ ରିଭର୍ ପଢ଼ିଲୁ, ବୁଝିହେଲା ବହୁତ ଜିନିଷ ଆମେ ଏଠି ପଢ଼ିଦେଲୁ। ତାପରେ ଏଠି ତାର ଗୋଟେ ଫ୍ରାନ୍ସର ଆଇଲାଣ୍ଡ ବି ପଢ଼ିଦେଲୁ କର୍ସିକା ଆଇଲାଣ୍ଡ, କି ଆଇଲାଣ୍ଡରେ କର୍ସିକା ଆଇଲାଣ୍ଡ, ଓକେ ତ କ୍ଲିୟର ହେଇଗଲା ଫ୍ରାନ୍ସ, ଫ୍ରାନ୍ସ କ୍ଲିୟର ହେଇଗଲାରେ। ଆଚ୍ଛା ଫ୍ରାନ୍ସ ଯଦି କ୍ଲିୟର ହେଇଗଲା, ଆସ ଟିକେ ଉପରକୁ ଆସ, ତଳେ ତଳ ଆଡ଼େ ଟିକେ ପରେ ଯିବା, ଉପର ଆଡ଼େ ରହିଯାଇଛି, ଏଇଠି ଉପର ଆଡ଼େ ଦେଖ ଆଇସଲ୍ୟାଣ୍ଡ ପାଇବ ତୁମେ, ଆଇସଲ୍ୟାଣ୍ଡ କି ପାଇବ ରେ, ଆଇସଲ୍ୟାଣ୍ଡ ନିଜର ଆଟଲାସରେ ଦେଖ ଆଇସଲ୍ୟାଣ୍ଡକୁ ମାର୍କିଂ କର, ହେଇଗଲା ପରେ ଲେଖ ଡନ୍, ଆଟଲାସକୁ ଯାଅ, ଆଇସଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଖୋଲ, ଆଇସଲ୍ୟାଣ୍ଡ, ଓକେ ଭେରି ଗୁଡ଼ ଭେରି ଗୁଡ଼ ଭେରି ଗୁଡ଼, ଓକେ ଚାଲ ଚାଲ ହେଇଗଲା। ଆଇସଲ୍ୟାଣ୍ଡ, ଆଇସଲ୍ୟାଣ୍ଡର କ୍ୟାପିଟାଲ ଦେଖ ଏଇଠି ପାଉଛ, ଆଇସଲ୍ୟାଣ୍ଡର କ୍ୟାପିଟାଲ ରିକ୍, ଆଇସଲ୍ୟାଣ୍ଡର କ୍ୟାପିଟାଲ ରିକ୍ ଜାବିକ, ଆଇସଲ୍ୟାଣ୍ଡର କ୍ୟାପିଟାଲ ରିକ୍ ଜାବିକ ହେ ନା, ଓକେ ଆଇସଲ୍ୟାଣ୍ଡର କ୍ୟାପିଟାଲ ହେଉଛି ରିକଜାବିକ, ଆଇସଲ୍ୟାଣ୍ଡର କ୍ୟାପିଟାଲ ରିକଜାବିକ, ଯେଉଁଟାକି ନର୍ଦର୍ନ ମୋଷ୍ଟ କ୍ୟାପିଟାଲ ଇନ୍ ଦ ୱାର୍ଲ୍ଡ, ମାନେ ପୃଥିବୀରେ ସବୁଠୁ ଉତ୍ତରରେ ଥିବା ରାଜଧାନୀ, ନର୍ଦର୍ନ ମୋଷ୍ଟ କ୍ୟାପିଟାଲ ହେ ନା ରିକଜାବିକ, ଆଇସଲ୍ୟାଣ୍ଡର କ୍ୟାପିଟାଲ ପୃଥିବୀର ସବୁଠୁ ଉତ୍ତରରେ ଥିବା ରାଜଧାନୀ କିଏ, ରିକଜାବିକ, ନର୍ଦର୍ନ ମୋଷ୍ଟ କ୍ୟାପିଟାଲ ଇନ୍ ଦ ୱାର୍ଲ୍ଡ ରିକଜାବିକ, ହ୍ୱିଚ୍ ଇଜ୍ ଦ କ୍ୟାପିଟାଲ ଅଫ୍ ଆଇସଲ୍ୟାଣ୍ଡ, ହ୍ୱିଚ୍ ଇଜ୍ ଦ କ୍ୟାପିଟାଲ ଅଫ୍ ଆଇସଲ୍ୟାଣ୍ଡ। ହେଲା କ୍ଲିୟର ହେଲା ରେ, କି କ୍ଲିୟର ହେଲା କି, ଓକେ ଆଇସଲ୍ୟାଣ୍ଡ ଭୁଲବ ନାହିଁ ରେ, ଆଇସଲ୍ୟାଣ୍ଡ ହେଉଛି ନର୍ଦର୍ନ ମୋଷ୍ଟ କ୍ୟାପିଟାଲ ହେଲା ରିକଜାବିକ, ଓକେ। ତାପରେ ଗ୍ରୀନଲ୍ୟାଣ୍ଡ ତ ଆମେ କାଲି ପଢ଼ିଥିଲୁ ହେ ନା, ଏଠି ଆସରେ ଦେଖ ଏଠି ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଏଇ ଜାଗାରେ ଦେଖିବା, ଏଇ ଜାଗାରେ ଦେଖିବା ହେଲା, ୟୁନାଇଟେଡ କିଙ୍ଗଡମକୁ ଆସ ସମସ୍ତେ, ୟୁନାଇଟେଡ କିଙ୍ଗଡମ ବର୍ତ୍ତମାନ ଇଂଲଣ୍ଡ, ଇଂଲଣ୍ଡର ହାଲତ ଖରାପ କରବା, ଇଂଲଣ୍ଡକେ ଆସ, ବହୁତ ହଇରାଣ କରିଥିଲେ ଲୋକଡାଉନ, ଇଂଲଣ୍ଡ ସମସ୍ତେ ପାଇଲ, ସମସ୍ତେ ପାଇଲ ଇଂଲଣ୍ଡ, ଇଂଲଣ୍ଡ ବା ୟୁନାଇଟେଡ କିଙ୍ଗଡମ ସମସ୍ତେ ପାଇଲ, ଓକେ ଓକେ ହଁ ଡନ୍, ଚାଲ ଡନ୍ ଆସ ତେବେ, ଚାଲ ଇଂଲଣ୍ଡ ଯିବା ଆମେ ବର୍ତ୍ତମାନ, ଇଂଲଣ୍ଡ ଯିବା, ଇଂଲଣ୍ଡ ନାଇଁ ୟୁନାଇଟେଡ କିଙ୍ଗଡମ ଯିବା, ଏକ ଦୁଇ ତିନ, ଦେଖ ମୁଁ ତିନିଟା ବାଉଣ୍ଡ୍ରି ବନେଇଲି ହେ ନା, ତିନିଟା ବାଉଣ୍ଡ୍ରି ବନେଇଲି, ଏଇ ଉପର ଅଛି ସ୍କଟଲାଣ୍ଡ, ସ୍କଟଲାଣ୍ଡ ମଝିଟା ହେଉଛି ୱେଲ୍ସ, ତଳଟା ହେଉଛି ଇଂଲଣ୍ଡ, ଇଂଲଣ୍ଡ ତାପରେ ଏଇଠି ଆୟରଲାଣ୍ଡ ଏଇଟା, ତାକୁ କୁହାଯାଏ ନର୍ଥ ଆୟରଲାଣ୍ଡ, ନର୍ଥ ଆୟରଲାଣ୍ଡ ଏଇ ଚାରିଟା କଣ୍ଟ୍ରିକୁ ମିଶେଇକିରି କୁହାଯାଏ ୟୁକେ ହେଲା, ସୋ ଏତିକି କ୍ଲିୟର ହୁଅ ପ୍ରଥମ,
एठी जो आयरलैंड बोली गुटे आइलैंड आमे एठी पढ़लु, एठी जो आयरलैंड बोली गुटे आइलैंड पढ़लु, एठी है ना से आयरलैंड रो ऊपर साइड रो अछि नॉर्दर्न आयरलैंड की आयरलैंड एठी अछि, एठी एठी नॉर्थ आयरलैंड, नॉर्दर्न आयरलैंड अछि है ना, नॉर्दर्न आयरलैंड है ना, नॉर्दर्न आयरलैंड। तापरे एठी एठी जोटा यूनाइटेड किंगडम लिखाई थिला उपरे उपरे एटा होछ हमरो कोन स्कॉटलैंड, दिस इज स्कॉटलैंड, एटा होछ हमरो स्कॉटलैंड, एटा स्कॉटलैंड। तापरे मझीटा आसुची वेल्स है ना, मझी आसुची वेल्स, एई मझीटा होची वेल्स, आउ तलटा तलटा होची आमर इंग्लैंड। चारिटा जगह को मिसेई करी आमे कहूचु कौन रे, चारिटा जगह को मिसेई करी आमे सर कहूचु, हाँ की कहूचो, सर मैं तो हाँ समझी लिखा है नहीं वाल स्कॉटलैंड। ना सेटा खाली मिसेई करी लिखी देसी यूनाइटेड किंगडम है ना, अटलास रे सबका को सर मिसेई करी यूनाइटेड किंगडम लिखा है थी, तुम्हें सेटा को मार्किंग आज्ञा मार्किंग करी दबो है ना, सबुटू ऊपर रही छी स्कॉटलैंड है ना, स्कॉटलैंड सर मझी मझीटा वेल्स, तलटा इंग्लैंड है ना, आउ ठीक है एपटे सर हाँ आउ एपटे आयरलैंड जो आइलैंड अछि, आयरलैंड रो ऊपर साइडटा देखो नॉर्थ आयरलैंड लिखा है थी सेतकी है ना, तो सेतकी जिनस को सेतकी आइलैंड चारटा जिनस को मिसेई करी होची यूनाइटेड किंगडम है ना, यूनाइटेड किंगडम हैला, क्लियर हैला रे एतकी। सर लंदन लंडन था सर लंदन हाँ, लंडन इंग्लैंड रो पोलैंड कैपिटल, लंडन टा इंग्लैंड रो कैपिटल था रे, एठी जो इंग्लैंड था एटा इंग्लैंड, इंग्लैंड रो कैपिटल सर लंडन है ना, अच्छा सर हाँ, तो चारटा जिनस तुम्हें मने रखबो, यूनाइटेड किंगडम काकू काकू मिसाई करी कुहा होची है ना, यूनाइटेड किंगडम स्कॉटलैंड वेल्स इंग्लैंड आउ नॉर्दर्न आयरलैंड है ना, एतकी जिनस को मिसाई करी कुहा होची यूनाइटेड किंगडम हैला, यूनाइटेड किंगडम बुझी हैला। तापर एठी तो अछि तोरे आयरलैंड अछि, एठी तोरे आयरलैंड अछि, एठी एठी तोरे आयरलैंड अछि है ना, तो रिसेंटली ए यूनाइटेड किंगडम माने 3-4 वर्ष बहुत न्यूज थिला एही जिनसोडार पाई, BREXIT ब्रेक्जिट पाई इंग्लैंड बहुत न्यूज रे थिला, की पाई जे आमरो जो यूनाइटेड किंगडम ये कहू थिला कौन मु यूरोपियन यूनियन रु बाहरी जीवी, यूरोपियन यूनियन रु बाहरी जीवी हेले एठी आयरलैंड थिला, आयरलैंड रु उपरे गोटे किया जगह थिला नॉर्दर्न आयरलैंड, जदि यूनाइटेड किंगडम बाहरी जीवो आउ ये कहूला आमर मेनलैंड रे जेतकी जगह रहिबे सेतकी हमें करू आ बाहरी सहित तो हमें मिसबो यूनाइटेड किंगडम कोला मेनलैंड उपरे, किंतु जेबेले यूनाइटेड किंगडम रे डिसीजन टा आसला एठी जो आयरलैंड थिला नॉर्दर्न आयरलैंड ये भी तो यूनाइटेड किंगडम रो पार्ट थिला है ना, तो ए माने चिंता रे पड़ी गेले जे माने कहले आमे तो यूनाइटेड ये आमे तो यूरोपियन यूनियन रो पूरा यूनाइटेड किंगडम हेकरी थिलु, किंतु जत्ते बड़े वर्तमान यूनाइटेड किंगडम ही बाहरी जीवो तो यार आमे भी बाहरी जीवो सतिरे, तो नॉर्दर्न आयरलैंड भी बाहरी जीवो, तापरे एठी इंग्लैंड यूनाइटेड किंगडम कोइला कोन आमर मेनलैंड रे जतकी रहबे आमर सेतकी आउ कहरी को मिसई भी नहीं, तो एठी नॉर्दर्न आयरलैंड से तो पूरा एका पड़ी जाउतिला ना, एक तो यूरोपियन यूनियन रो भी बाहरी जाउतिला, तापरे यूनाइटेड किंगडम एठी भी ताकू मिसउ नउतिले आउ एठी तो आयरलैंड रो पूरा अलग आसी, तो एथि पई बहुत इशू हेइथिला रे हैला, बहुत इशू होता, एटा गोटे अलग टॉपिक केबे मु आउ दिने ताकू पूरा कवर करदेवी हैला, तो आज पई तुम्हें एतकी मन रखरे यूनाइटेड किंगडम रे आमे उपरे स्कॉटलैंड मझीरे वेल्स तले इंग्लैंड आउ एठी नॉर्दर्न आयरलैंड चारटा को मिसई करी यूनाइटेड किंगडम को आउची आउ एठी आयरलैंड, आयरलैंड रो कैपिटल डबलिन हैला, सो एतकी क्लियर हैला रे, क्लियर हैला एतकी, क्लियर जदी हैला तो एठी देखो गोटे इंग्लिश चैनल अछि सर थी, आई वुड हैव क्वेश्चन हां कौन आगर यार तो ग्रेट ब्रिटेन कर दिले ग्रेट हाँ ब्रिटेन मैंने कौन सा था ग्रेट, ग्रेट ब्रिटेन अरे ग्रेट ब्रिटेन सेटा
ब्रिटेन जोटा यूनाइटेड किंगडम सेटा है ना, ब्रिटेन जहाँ को कह जाए यूनाइटेड किंगडम ही ताको कह जाए हैला। तो ताको आगरु कह थला ग्रेट ब्रिटेन, ग्रेट ब्रिटेन माने बहुत गुड़ा देश मिसी क्रिएट थिले, ताको आ गुटे वे रे यूनाइटेड किंगडम बोली कह आउतला। क्लियर हैला है ना, ग्रेट ब्रिटेन जोटा यूनाइटेड किंगडम ही सेटा। जदि तुमको पचारा जाए ग्रेट ब्रिटेन रे को कंट्री आसबे ताले तुम्हें कह कौन स्कॉटलैंड, वेल्स, इंग्लैंड आउ नॉर्दर्न आयरलैंड। तुमको जदि पचारे यूनाइटेड किंगडम रे कौ मैंने आसबे तो सही चार जन नहीं आसबे है ना, ग्रेट ब्रिटेन जोटा आउ ये सहीटा है ना। सो कन्फ्यूज हबार ना, तो जेते बेले हाँ सर आमर इंग्लैंड से तीन जन आसले स्कॉटलैंड आउ वेल्स आउ इंग्लैंड आउ सर आ गोटे नॉर्दर्न आयरलैंड, नॉर्दर्न आयरलैंड गोटे अच्छे चार्टा आसले सर नॉर्दर्न आयरलैंड। हाँ आयरलैंड उपरे देखो, आयरलैंड उपरे गोटे देखो ये करा है छी माने इंग्लैंड टाकु जेमती कलर करिसन ना यूनाइटेड किंगडम टाकु, आयरलैंड उपरे नॉर्दर्न आयरलैंड गोटे सेमती चिन्ह दिया आइथिबो है ना, सेमती कलर करे। हाँ सेठी लिखा आइथिबो देखो बेलफास्ट लिखा आइथिबो है ना, मतलब लिखा है जी। हाँ तो सही एरिया टा है ना, सही टा नॉर्दर्न आयरलैंड है ना। ओके क्लियर है लारेट की? हाँ सर। ओके अब टिक्के खाली रे, अब टिक्के तापरे हमें स्टॉप करवा टाइम ही गला, तो अब टिक्के मुझे दूर ही इटा सारी दिया यूने इंग्लैंड टा सारी दिया है ना, तो सेठ की पेशेंस टिक्के रखो। तापरे नेक्स्ट कहीं गला मरने पता इटा एठी देखो इंग्लिश चैनल मु तुमको देखौथिले, एठी देखो रे यूनाइटेड किंगडम आ फ्रांस मझिरे अछि कोन रे इंग्लिश चैनल की अछि रे, इंग्लिश चैनल है ना, इंग्लिश चैनल। तो क्वेश्चन एठू परीक्षा रे पढे जे इंडिया रो किए है ना, इंडिया रो किए थिले प्रथम जे कि इंग्लिश चैनल को क्रॉस होथिले पहरी पहरी है ना, इंडिया रो किए थिले जे कि इंग्लिश चैनल को स्विमिंग करिकी क्रॉस करि दिले है ना, आरती साहा मने रखबो किए रे, आरती साहा है ना, आरती साहा, आरती साहा, आरती साहा होचंती इंडिया रो से इंग्लिश चैनल को पहरी करी पास थिले है ना, इंग्लिश चैनल एटा छोटो जगह छोटो मोटो नाय रे, इंग्लिश चैनल बहुत ओसारिया जगहटा हैला, इंग्लिश चैनल रा समुद्रटा पूरा। ओके मने रखबो इंग्लिश चैनल हैला। ओके तो आज पई एतकी रे, तो मु तुमर टिके रिविजन करई दिए है ना, जेतकी पढ़िलो तुमको टिके मु रिविजन करई दिए, तापर नेक्स्ट जेतकी रहला हमें काली पढ़वा, केही स्किप करी जाओ ना क्लास, रिविजन होबो इना तुम पचाइबी ना भयंकर इना आंसर दबो फटाफट, केते मने रखी छौ इना तुम टेस्ट ने भी। ओके चलो एट टू एट की वन टू थ्री फोर चार्टा कंट्री को की कहा जाए को फटाफट, चार्टा कंट्री को की कहा जाए, एक दुई तीन चार एटी, एक दुई तीन चार टाइप करो, टाइप करो कंट्री ऑफ मिडनाइट टाइप करो चार्टा को, सेठी मु तुमको जो मैप रे देखेली, वेरी गुड आंसर आसी गला समस्त को, स्कैंडिनेवियन कंट्रीज, स्कैंडिनेवियन कंट्रीज वेरी गुड, स्कैंडिनेवियन कंट्रीज। ओके स्कैंडिनेवियन कंट्रीज है ना, एटा मोर नॉर्वे, एटा स्वीडन, एटा फिनलैंड, एटा अछि डेनमार्क है ना, डेनमार्क नॉर्वे रो कैपिटल। हां सर सर कंट्री ऑफ मिडनाइट होबो ना, कंट्री ऑफ मिडनाइट सन सेटा अमर नॉर्वे है ना, नॉर्वे। ओके तो नॉर्वे रो कैपिटल ओस्लो, स्वीडन रो कैपिटल स्टॉकहोम, फिनलैंड रो कैपिटल होची हेलसिंकी, और डेनमार्क रो कैपिटल के रे कोपेनहेगन हैला, कोपेनहेगन। चलो
नेक्स्ट क्वेश्चन जाऊ छी रे तुमर पई ठीक है ध्यान दे देखो नेक्स्ट क्वेश्चन मु तुमको की पचारी भी नेक्स्ट क्वेश्चन तुमर पई पचारी भी एठी हमें तीनटा कंट्री पढ़िलु एई जगह रे तीनटा कंट्री पढ़िलु तीनटा कंट्री को की कहा जाए ग्रुप टा को की कहा जाए कहो तीनटा कंट्री रो ग्रुप टा को की कहा जाए वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड बेनेलक्स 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 हला बेनेलक्स वेरी गुड चलो बेनेलक्स बेनेलक्स वर्तमान मु एठी नंबरिंग करू छी एटा 1 2 ए तळटा एटा एटा 3 एना ए तळटा एठी 3 तो एक नंबर कंट्री रे नाम दुई नंबर कंट्री रे नाम तीन नंबर कंट्री नाम फटाफट लेखो लेखो एक दुई तीन बेनेक्स जो थिला तीनटा तांकर ग्रुप लेखो नॉर्थ रु साउथ लेखबो नॉर्थ रु साउथ लेखबो नॉर्थ रु साउथ नॉर्थ रु साउथ नॉर्थ रु साउथ हां नॉर्थ रु साउथ नीरज सिंधु पर ठीक उत्तर पूरा आसला नॉर्थ रु साउथ नॉर्थ रु साउथ नेदरलैंड बेल्जियम लक्जमबर्ग वेरी गुड नेदरलैंड बेल्जियम लक्जमबर्ग वेरी गुड वेरी गुड समस्त आंसर आसुची वेरी गुड चलो चलो ओके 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 जा हो मने अच्छी जिनस है ना नेदरलैंड रो कैपिटल होतिला आमे पढ़लु आमस्टरडम बेल्जियम रो कैपिटल ब्रुसेल्स आउ एठी आमे पढ़लु लक्जमबर्ग रो लक्स ओके क्लियर हला रे क्लियर हला वर्तमान मु तुमको गोटे प्लेस रो नाम गोटे प्लेस रो नाम पढ़ेली है ना कोइबो वाटरलू बैटल ग्राउंड को कंट्री रो फटाफट आंसर दियो वाटरलू बैटल ग्राउंड को कंट्री रो वाटरलू बैटल ग्राउंड को कंट्री रो बेल्जियम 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 वाटरलू बेल्जियम वेरी गुड बेल्जियम बेल्जियम है ना बेल्जियम को कौन कहा जाउथिला रे बेल्जियम को कौन कहा जाउथिला है ना से वाटरलू रो बैटल ग्राउंड पई बेल्जियम को कौन कहा जाउथिला वेरी गुड आंसर आसी गलाणी कॉकपिट ऑफ यूरोप कहा जाउथिला कॉकपिट ऑफ यूरोप ओके ओके ता परे आगुटे फटाफट आंसर दियो मु पचारु छी है ना टुलूज की पई फेमस थिला रे टुलूज टुलूज काहे की फेमस थिला टुलूज टुलूज तापरे नेक्स्ट टुलूज काई की फेमस ओके ओके हां आंसर देखु छी मु समस्तन कर समस्त आंसर दियो समस्त एवरीवन पार्टिसिपेट करो ओके हां एरोप्लेन एरोप्लेन इंडस्ट्रीज पई टुलूज थिला वेरी गुड टुलूज अच्छा तापरे तापरे साइन रिवर कुळरे कौ सिटी थिला साइन रिवर कुळरे कौ सिटी थिला पेरिस वेरी गुड चलो साइन रिवर कुळरे थिला पेरिस साइन रिवर कुळरे थिला पेरिस अच्छा चलो निजर खाता अटला सब बंद करो रे खाली दिमाग खुलो सब बंद करो देखो एई प्लेस टा एटा कहीं गेला मोर पेंटा एटा एटा जोटा मु करू छी ए कंट्री रो नाम आउ तार कैपिटल मेंशन करो जोटा मु एठी मार्किंग कोली एटा जोटा मु एठी क्रॉस सेक्शन लगाउ छी ए कंट्री रो नाम कैपिटल ओके हां पोलैंड वेरी गुड पोलैंड कैपिटल वर्सा कैपिटल वर्सा पोलैंड वेरी गुड पोलैंड पोलैंड मैडम क्यूरी कौ देशर थिले रे मैडम क्यूरी कौ देशर थिले मैडम क्यूरी रेडियम रो जे उद्भावक जहांकु दुई थर नोबेल प्राइज मिली थिला मैडम क्यूरी कौ देशर
ଭେରି ଗୁଡ୍। ନିରଜ ସିନ୍ଧୁଙ୍କର ଆନ୍ସର ଆସିଲା ପୋଲାଣ୍ଡ। ପୋଲାଣ୍ଡ ମୁକେଶ ବାବୁ ହେ ନା, ଶ୍ରଦ୍ଧା ଅର୍ଜୁନ ସମସ୍ତେ ଠିକ୍ ଉତ୍ତର, ଅଭିଷେକ ହେ ନା, ରାଜେଶ ବୈଜନ୍ତୀ ସମସ୍ତେ ଠିକ୍ ଉତ୍ତର ଦେଉଛରେ। ଠିକ୍ ଉତ୍ତର ମାଡାମ କ୍ୟୁରି ଦୁଇଥର ନୋବେଲ ପ୍ରାଇଜ ପାଇଥିଲେ, ରେଡିୟମ ଉଦ୍ଭାବନ କରିଥିଲେ, ସିଏ ପୋଲାଣ୍ଡର ଥିଲେ, ବୁଝିହେଲା, ପୋଲାଣ୍ଡର ଥିଲେ, ଭୁଲବ ନାହିଁ, ପୋଲାଣ୍ଡର ଥିଲେ। ତାଙ୍କର ହଜବେଣ୍ଡ ପେରି କ୍ୟୁରି ତାଙ୍କୁ ବି ନୋବେଲ ପ୍ରାଇଜ ମିଳିଥିଲା, ତାଙ୍କର ଡଟର ମେରି କ୍ୟୁରି ତାଙ୍କୁ ବି ନୋବେଲ ପ୍ରାଇଜ ମିଳିଥିଲା, ହେ ନା, ମାନେ କେତେ ସେମାନେ ମାନେ ପୁରା ଫ୍ୟାମିଲିଟା ହିଁ ଡେଞ୍ଜରଟା ଥିଲେ ତାଙ୍କର, କି କହିବ। ଚାଲ ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ, ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନରେ ବର୍ଡକ୍ସ, ବର୍ଡକ୍ସ କାହିଁକି ଫେମସ ଥିଲା ରେ, ବର୍ଡକ୍ସ, ବର୍ଡକ୍ସ କାହିଁକି ଫେମସ ଥିଲା, ମୁଁ ତୁମକୁ ପଢ଼େଇଲି ନା, ବର୍ଡକ୍ସ ଫଟାଫଟ। ମଦ, ଭେରି ଗୁଡ୍, ବାବୁ କହିଲେ ମଦ, ବୈଜୟନ୍ତୀ ମଦ, ଶ୍ରଦ୍ଧା ୱାଇନ, ଭୀମସେନ ୱାଇନ, ଅଭିଷେକ ମଦ। ଚାଲ ଫୁଲମଣି ସମସ୍ତଙ୍କର ଠିକ ଆନ୍ସର ଆସୁଛି ରେ, ମଦ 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 ମଦ। ଚାଲ ଓକେ, କୋଉ କମ୍ପାନୀର ମଦ ରେ, କୋଉ କମ୍ପାନୀର ମଦ, କିଙ୍ଗ ଫିସର, କିଙ୍ଗ ଫିସର ଇଏ ଆସିଲା ମହା ଡେଞ୍ଜର ଲୋକ, ସ୍ୟାମ୍ପିନ ରେ, ସ୍ୟାମ୍ପିନ, ହଁ ସ୍ୟାମ୍ପିନ, କିଙ୍ଗ ଫିସର କହିଲା, ହଁ ତୁମେ ବିଜୟ ମାଲ୍ୟା କେ ପଳେଇ ଦେଲ ଯେ, ତାକେ ଛାଡ଼ବ ନାହିଁ ନା କି, ଆଚ୍ଛା ଠିକ ଅଛି ସ୍ୟାମ୍ପିନ। ଆଚ୍ଛା ରାଇନ ରିଭର, ରାଇନ ରିଭର, ରାଇନ ରିଭର କୋଉ କଣ୍ଟ୍ରିର, ରାଇନ ରିଭର, ରାଇନ ରିଭର କୋଉ କଣ୍ଟ୍ରିର, ଜର୍ମାନୀ, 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 ହଁ ଜର୍ମାନୀ, ରାଇନ ରିଭର ଜର୍ମାନୀ। ବାଲ୍ଟିକ କଣ୍ଟ୍ରିରେ କେତେଟା ଦେଶ, ବାଲ୍ଟିକ କଣ୍ଟ୍ରିରେ କେତେଟା ଦେଶ, ତିନିଟା, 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 ଭେରି ଗୁଡ୍। ବାଲ୍ଟିକ କଣ୍ଟ୍ରିର, ବାଲ୍ଟିକ କଣ୍ଟ୍ରିରେ ଯଦି ଆମେ ନର୍ଥ ରୁ ସାଉଥ ଆରେଞ୍ଜ କରିବା, ମଝିରେ କିଏ ଆସିବ, ଚାଲ ବାଲ୍ଟିକ କଣ୍ଟ୍ରିର ମଝିରେ କିଏ ଆସିବ, ନର୍ଥ ରୁ ସାଉଥ ଆରେଞ୍ଜ ହେଲା, ମିଡିଲରେ କିଏ ଆସିବ, ଭେରି ଗୁଡ୍। ନୀର ସିନ୍ଧୁ ଆନ୍ସର ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଦେଉଛନ୍ତି, ଲାଟଭିଆ, ରାଜେଶ, ଭୀମସେନ, ବାବୁ, ମୁକେଶ, ଅର୍ଜୁନ, ମଦିନ, ଶ୍ରଦ୍ଧା, ହଁ ସମସ୍ତେ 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 ଠିକ ଉତ୍ତର ଦେଉଛରେ, ଲାଟଭିଆ ମଝିରେ ଅଛି, ଭେରି ଗୁଡ୍। ବର୍ତ୍ତମାନ ସେଇ ବାଲ୍ଟିକ କଣ୍ଟ୍ରିରେ ଯେଉଁ ତୁମେ ପଢ଼ିଲ, ରିଗା କାହାର କ୍ୟାପିଟାଲ ଥିଲା, ରିଗା, ଆର୍ ଆଇ ଜି ଏ, ରିଗା କାହାର କ୍ୟାପିଟାଲ ଥିଲା, ଆଟଲାସ ଖାତା ବହି ସବୁ ବନ୍ଦ କର, ମତେ ଦେଖ, ରିଗା କାହାର କ୍ୟାପିଟାଲ ଥିଲା, ହଁ ଲାଟଭିଆ, ଭେରି ଗୁଡ୍, ଲାଟଭିଆ, ଭେରି ଗୁଡ୍, ଲାଟଭିଆ, ହଁ ଭେରି ଗୁଡ୍। ଚାଲ ନେକ୍ସଟ, ତାଲିନ କାହାର, ତାଲିନ କାହାର କ୍ୟାପିଟାଲ ଥିଲା ରେ, ତାଲିନ, ତାଲିନ ଫଟାଫଟ ଫଟାଫଟ ଆନ୍ସର ଦିଅ, ତାଲିନ କାହାର କ୍ୟାପିଟାଲ ଥିଲା, ରିଭିଜନ ହଉଛି ରେ, ରିଭିଜନରେ ପୁରା ପାର୍ଟିସିପେଟ କର, ରିଭିଜନରେ, ଇସ୍ତୋନିଆ, ଭେରି ଗୁଡ୍, ଇସ୍ତୋନିଆ, ଇସ୍ତୋନିଆ, ସମସ୍ତଙ୍କର କରେକ୍ଟ ଆନ୍ସର ଆସୁଛି, ଇସ୍ତୋନିଆ, ଇସ୍ତୋନିଆ, ଭେରି ଗୁଡ୍, ଭେରି ଗୁଡ୍, ଭେରି ଗୁଡ୍। ଆଚ୍ଛା ଡେନମାର୍କର କ୍ୟାପିଟାଲ ରେ, ଡେନମାର୍କର କ୍ୟାପିଟାଲ, ଚାଲ ଆନ୍ସର ଦିଅ ଫଟାଫଟ, ଡେନମାର୍କ, ଭେରି ଗୁଡ୍, ଭେରି ଗୁଡ୍, ଭେରି ଗୁଡ୍, ଫଟାଫଟ ଆନ୍ସର ଦିଅ, କରେକ୍ଟ ଆନ୍ସର ଦେବ, ଭୁଲ ଦେବ ନାହିଁ, ମାର୍କ ଖାଇବ ନେଲେ ଏଇଠୁ ପେନ୍ଟା ଫିଙ୍ଗି ସେଠି ବାଜିବ ତୁମକୁ, ହେ ନା, ପୁରା ଠିକ ଉତ୍ତର, ବାସ ଡେନମାର୍କ, କପ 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 କପ, କୋପେନ ହେଗେନ, ଡେନମାର୍କର କୋପେନ ହେଗେନ, ଡେନମାର୍କ ଗୋଟେ ଆଇଲ୍ୟାଣ୍ଡ କୁ କବ୍ଜା କରି ରଖିଛି ନାମ, ଡେନମାର୍କ ଗୋଟେ ଆଇଲ୍ୟାଣ୍ଡ କୁ କ୍ୟାପଚର କରିଛି ତାର ନାମ, ଯେଉଁଟା କି ୱାର୍ଲ୍ଡର ଲାର୍ଜେଷ୍ଟ ଆଇଲ୍ୟାଣ୍ଡ, ଗ୍ରୀନଲାଣ୍ଡ, ଭେରି ଗୁଡ୍, ଗ୍ରୀନଲାଣ୍ଡ, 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 ଭେରି ଗୁଡ୍, ଭେରି ଗୁଡ୍, ଗ୍ରୀନଲାଣ୍ଡ। ଆଚ୍ଛା ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ ରେ, ନେକ୍ସଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ ତୁମର ପାଇଁ ହେଲା, ତୁମର ପାଇଁ ଏବେଲ ପ୍ରାଇଜ, ଏବେଲ ପ୍ରାଇଜ କୋଉ ଫିଲ୍ଡ ପାଇଁ ଦିଆଯାଏ, ଏବେଲ, ଏବେଲ, ଭେରି ଗୁଡ୍, ଫଟାଫଟ ଆନ୍ସର ଏମିତି ଦେବ ନା ମୋତେ ଖୁସି ଲାଗିବ ପୁରା, ଏବେଲ ପ୍ରାଇଜ ମ୍ୟାଥମେଟିକ୍ସ ପାଇଁ ରେ, ମ୍ୟାଥମେଟିକ୍ସ ପାଇଁ ଏବେଲ ପ୍ରାଇଜ, ଭେରି ଗୁଡ୍। ନୋବେଲ ପ୍ରାଇଜ କେତେଟା ଫିଲ୍ଡ ପାଇଁ ଦିଆଯାଏ, ନୋବେଲ ପ୍ରାଇଜ କେତେଟା ଫିଲ୍ଡ ପାଇଁ ଦିଆଯାଏ,
सिक्स फील्ड, अच्छा सिक्स सिक्स रे सिक्स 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 नोबेल प्राइज सिक्स फील्ड पे दिया जाए, वेरी गुड वेरी गुड। चलो यंगेस्ट नोबेल प्राइज विनर किए तार नाम लिखो, यंगेस्ट नोबेल प्राइज विनर किए, यंगेस्ट नोबेल प्राइज विनर हाँ मलाया यूसुफ जाई, वेरी गुड मलाया यूसुफ जाई, को कंट्री रो रहे मलाया यूसुफ जाई, को कंट्री रो पाकिस्तान, वेरी गुड वेरी गुड, मन रखबो ना जिनस। अच्छा ओस्लो रु को फील्ड पे दिया जाए, ओस्लो रु पीस, वेरी गुड पीस पे ओस्लो रु। अच्छा अच्छा मु आउ टिके मैप को जाऊ छी, मैप रे आउ मु टिके देखु छी। हाँ आइसलैंड रो कैपिटल रिकजाविक, कहीं की फेमस थिला रे आइसलैंड रो कैपिटल रिकजाविक, व्हाइट इज फेमस फॉर आइसलैंड रो कैपिटल रिकजाविक, व्हाइट इज फेमस फॉर, वेरी गुड नॉर्दर्न मोस्ट कैपिटल, हाँ नॉर्दर्न मोस्ट कैपिटल माने पृथ्वी रो सबुठो उत्तर रे थिबा राजधानी रिकजाविक, रिकजाविक। अच्छा तो आमे एठी पढ़लु कौन रे टिके, जस्ट दुई मिनिट मते टाइम दियो, दुई मिनिट टिके मु एटा क्लियर कर दिए, दुई मिनिट केही छाड़ी की जीवो नाई, दुई मिनिट। एठी आमे पढ़लु स्कैंडिनेवियज की कंट्री रे, स्कैंडिनेवियन चारटा कंट्री है ना, नॉर्वे स्वीडन फिनलैंड डेनमार्क, स्कैंडिनेवियन और एमानकु की कहा जाए नॉर्डिक कंट्री, नॉर्डिक नॉर्डिक कंट्रीज को जाए नॉर्डिक, परीक्षा रे बेड़े बेड़े स्कैंडिनेवियन बदल रे नॉर्डिक लिखाई थिबो, नॉर्डिक लिखाई थिबो नॉर्डिक। तो यही चारटा नॉर्वे स्वीडन फिनलैंड डेनमार्क है ना, एमन को स्कैंडिनेवियन को जाए और नॉर्डिक को जाए, भूलबो नाय। तापरे तापरे हम पढ़लु बाल्टिक, बाल्टिक रे तीनटा इस्टोनिया लाटिया आउ लिथुआनिया, एठी आमे पढ़लु डेनमार्क और बेनेलक्स, एठी आमे पढ़नु नेदरलैंड है ना बेल्जियम आउ लक्जमबर्ग बा बेल्जियम नेदरलैंड लक्जमबर्ग हैला। तापरे एठी यूनाइटेड किंगडम रो गुटे ग्रुप, यूनाइटेड किंगडम रे की स्कॉटलैंड वेल्स आउ इंग्लैंड आउ एठी नॉर्दर्न आयरलैंड, एतकी ग्रुप तुम्हें मने रखो हैला, एतकी ग्रुप तुम्हें मने रखीबो। तो आजिकार क्लास एतकी क्लियर हेलो ना नाई मते यस कि नो को, आजिकार क्लास जेतकी पढ़ेली पूरा माइंड रे मने रोइला ना नाई, बुझी पारलो ना नाई कुहो। ओके यस सर यस सर यस सर यस सर, वेरी गुड वेरी गुड। नेक्स्ट क्लास रे हमें आउ किछि एक्स्ट्रा जिंसो करिबा, सो नेक्स्ट क्लास रे मेक श्योर दैट यू डोंट मिस द क्लास। ओके नेक्स्ट क्लास जोटा काली अमर एई टाइम रे हमें मिसिबा, केही क्लास मिस करिवो नाही, नाही तो बहुत इंपोर्टेंट जिंसो मिस कर दबो। आउ नेक्स्ट 2 डेज भितरे मु तुमर यूरोप सारी किरी, मोर टारगेट अछि तुमकु 300 टू 500 एमसीक्यूज यूरोप रु करैबी है ना, जहाँ फल कि तुम एग्जाम रे गुटे भी क्वेश्चन मिस जीवन है, मोर संगे पूरा लास्ट तक जुड़ी रो। तो आज ये थैंक यू एवरीवन, बाय बाय, आम नेक्स्ट भेटवा नेक्स्ट क्लास रे है, ओके थैंक यू एवरीवन।